Very good afternoon and very good evening, guys. My name is Abhishek Singh and I welcome you all on Grade Up. So guys, like yesterday, today also there was a technical problem. So unfortunately it got a little bit delayed. So I'm really sorry for this time delay, guys. I understand that your time is really important. So friends, do not get worse and quickly join the session. So today it is decided that we are going to learn the prelims marathon, and main thing that we are going to learn the part of the continuation, you can say the medieval history. However, we can see that we are going to study the transitional phase, right? The transitional phase that will be having the modern parts. All right. So my name is Abhishek Singh, and those who all have studied under me, so they know that I have appeared in 2013 interview. And also in the mains 2014-2018. And friends, apart from that, I have been teaching history and politics since last 3.5 years. And this is a humble reminder to all of you. And make sure, guys, that you don't miss this timeline every time. And at the same, you can also enjoy our Grade Up Super Saving March offer that is currently going on. And please, everybody, don't forget to like, share and subscribe to the YouTube channel of Grade Up IAS. So friends, we can say that medieval history, the last part of the medieval, we can also say that it is the modern, right? The first part of the modern history. So I have not said that it is either medieval or modern, right? Because the time period of the 17th, 18th century, right? This was the time of a transition, right? The time period of transition from the medieval to the modern age. All right. So we will try to understand that how did this transition of the medieval history, right, into the modern history, that led to the changes and that led to the you can say differences in the various parts of our historical understandings. Also, at the same time, we can also understand that what were the aspects that resulted in the advent of Europeans into India, and that resulted into the changes brought by the European advent into the Indian subcontinent. All right, guys. So these things we will try to learn and try to understand into this chapter. Also, make sure that you stay till the very end, right? Till the very end. Why? Because we will try to connect certain aspects of the medieval with modern. So Europe, right? Europe and India, both are interconnected into this modern part, modern history part. And within next 1 hour and 45 minutes, we will try to cover up the connections between the modern world of, right, his modern world and the modern India both. Also, we'll try to emphasize on what were the changes that took place in the modern Indian history due to the advent of the European powers, particularly the British. All right. So everybody, please pay attention on this map. Have a look at this point, guys. This map shows the Byzantine Empire. All right, Byzantine Empire. And the Byzantine Empire, actually, it was the Eastern Roman Empire. And you can see very well that around the 6th century AD, it was quite extensive. And you can see that areas of Middle East, etc., they were also under this part. But you can see this part also, that around 1360, it remained only in this particular portion. All right, only in this particular portion. So what happens, guys, that if we see that which was the power that was rising in this period, that power was the Ottoman Empire. The Ottoman Empire under the Turks. All right. So the Turks were actually rising and emerging as the major challenger to the monopoly of the Byzantine, and due to which the year, which is very, very crucial for us to acknowledge and for us to understand, that is year 1453.
All right, 1453 AD. And why is that important? Because, right, why is that important? Because in the year 1453, finally the Byzantine Empire lost its capital Byzantium or Constantinople to the Ottoman Turks. And you can see it very well that here Constantinople is the capital of the remaining Byzantine Empire, this much. And here the Constantinople is renamed as Istanbul, and it is the capital of the Ottoman Empire, the extended Ottoman Empire. Okay, guys. So what will be the side effect of this change? The side effect of this change is as huge as one cannot even imagine, especially for modern India. The impact or the influence of this change, that is tremendous. How can we say that? Actually, due to the loss of Constantinople, right, several things changed in Europe. So what changed in Europe, guys? See, actually, due to the loss of Constantinople, what happened, first of all, that numerous scholars and Christian apostles, as well as the mathematicians, right, scientists and botanists, different people who had the great knowledge and tradition of the classical era. What is the classical era, guys? The classical Greco-Roman era, when the Greece and the Rome, those two were the glorious civilizations in the world. These people had preserved the right traditions and customs, as well as they were enriched by the knowledge of India and China, which reached to this part through the Arab. Okay, guys. So these are all the background, right? That is why I have not removed this medieval history part, right? These are all the medieval background. So during this time period, the knowledge from India and China that was reaching to Persia, right, reaching to the Arab, and Arab from where it reached to the areas of Constantinople. So guys, when they started running away due to the fear of the Turk invasion or due to the fear of the Turk atrocities, they carried on the knowledge and the traditions of the classical literature, classical learnings, okay, and also we can say that related to the mathematics, science and scientific principles, etc. We can see that all these were taken by those who transferred from the Constantinople to the other parts of Europe. And with that, what changed? With that, first of all, one thing changed, that is the attitude of the common Christian Europe towards the humanities. For example, we can see here, right, for example, all the European followers, they started believing in the logic and rationality. They started believing in the adventurism and expansion. Also, one thing that changed their entire belief system, that was the human-centric approach. So here we can say that now they changed their mindset, and in Europe, the age called as the age of Renaissance, right? Renaissance and Reformation, that started, with which the various things like the adventurous journeys, right, the voyages,
these things started off and we got to see the age of exploration. Age of exploration. Now, is it clear to all of you that, guys, age of exploration is that time period when the people of Spain, Portugal, and other European countries, they went out in the deep oceans and they discovered the new lands, new routes, etc. This is called age of exploration. Why did it happen? क्यों हुआ ये exactly? होने की वजह क्या थी कि logical और rationality, logic और rational दोनों ही जो है वो यूरोप में एंटर कर गए थे. कैसे? क्योंकि टर्क्स ने कॉन्स्टेंटिनोपल पे कब्जा कर लिया और वहां से जितने भी स्कॉलर्स थे जिनको कि ग्रीक या रोमन कल्चर का नॉलेज था, जिनके के पास इंडिया या चाइना से सीखे गए काफी सारे स्किल्स थे, उनके ट्रांसफर की वजह से यूरोप में एक नया एज, एक रेनेसा आ जाता है, जिसके चलते डिस्कवरीज होने लग जाती हैं, लोगों का एटीट्यूड चेंज हो जाता है, साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप हो जाता है, तमाम चीजें बदल जाती हैं, राइट? तो ये सारा कुछ अभी फोकस नहीं है. फोकस इस बात पे है कि इसकी वजह से नई एक्सप्लोरेशंस का दौर शुरू हो जाता है, ठीक है? एंड गाइज, हैव अ लुक ऑन दिस मैप. फर्स्ट ऑफ ऑल, यू कैन रिमेंबर दिस नेम, डायस. डायस वॉज द फर्स्ट पोर्चुगीज हु अराइव्ड टिल द केप ऑफ गुड होप इन 1487, ठीक है ना? 1487. बिफोर दैट वी कैन से देयर वॉज अनदर सेलर कॉल्ड कैयो, राइट? दिस कैयो रीच्ड टू द हॉर्न ऑफ द वेस्टर्न हॉर्न ऑफ अफ्रीका, राइट? टू द वेस्टर्न फोल्ड ऑफ अफ्रीका, नाउ गिनी कोस्ट. एंड आफ्टर दैट केम वास्को द गामा. दिस वास्को द गामा, ही रीच्ड टू द केप ऑफ गुड होप एंड देन ही केप्ट ऑन फॉलोइंग द कोस्टल एरियाज, going through the Strait of Madagascar, he reached to the Ethiopia, and from here the traders of Gujarat and Sindh they took along with themselves Vasco da Gama to the Calicut, and rest is history. We all know that Vasco da Gama, right, he reached to the Calicut, and this journey actually one of the most crucial journeys, guys. One of the most crucial journeys. Why so? Because it started the phase of European adventures in India. All right, in India. So what can we say that due to the changes brought by the Europeans who came into India, these changes resulted in the various improvements or various declinations in the currently existing situations of India, all right? And because of which we could witness the changes in the society, culture, economy, everything. And rest is known to all of you that after that also the colonial history also started. So here begins our modern history. That is the sequence, right? That is the sequence of establishment of the European companies in India. Why am I saying that this beginning of the European companies in India, that is the modern history, right? Because guys, European companies के आने की वजह से क्या होता है कि काफी सारे changes आते हैं सोसाइटी में, कल्चर में, ट्रेड एंड कॉमर्स में, एडमिनिस्ट्रेशन में, राइट? हम लोग देखेंगे क्या क्या चेंजेस आते हैं. ऑलराइट, सो फ्रेंड्स, तब तक आप इस सेशन को फटाफट से शेयर कर दीजिए अपने सारे फ्रेंड सर्कल में, राइट? सोनाली प्रधान, चंपालाल सोलंकी, ब्रजेश कुमार, एवरीबडी, गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार. एंड फ्रेंड्स, डोंट फॉरगेट टू शेयर दिस सेशन अमंग ऑल योर फ्रेंड्स. फटाफट से शेयर कर दीजिए, यहां से प्रॉपरली आपका मॉडर्न हिस्ट्री जो है आपको ध्यान से देखना है, अटेंड करना है, राइट? और हम लोग बहुत ही ब्रीफ में, एक तरीके से गागर में सागर भरते हुए, हम लोग कोशिश करेंगे कि पूरी से पूरी एटलीस्ट फर्स्ट पार्ट जो है मॉडर्न हिस्ट्री का, जहां तक की ब्रिटिश कंसोलिडेशन इन इंडिया, वहां तक का पोर्शन हम लोग कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है? बचे हुए पोर्शंस को हम पार्ट सेकंड में और पार्ट थर्ड में कवर करेंगे, राइट?
Okay, guys. Fine. So let's start with this one. So Portuguese, they arrived in 1498. After that, this is the sequence. ये आपको सीक्वेंस ध्यान में रखना है, कभी कभी क्वेश्चन बन जाता है इस टॉपिक से भी. सो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी दैट वॉज फॉर्म्ड इन 1600. द सीक्वेंस इज अकॉर्डिंग टू द फॉर्मेशन ईयर, राइट, अकॉर्डिंग टू द फॉर्मेशन ईयर. ठीक है, लेकिन अराइवल के अकॉर्डिंग देखेंगे तो पोर्चुगीज केम फर्स्ट, फॉलोड बाय द डच इन 1605. After that, English, they arrived in 1608, right? Then Danes, they arrived in 1620 and the French arrived in 1668. Okay, guys? ये कंपनी के फॉर्मेशन ईयर्स हैं, तो कई बार थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए वो ऑप्शन में आपको कंपनी का फॉर्मेशन ईयर दे देगा एज एन अराइवल. तो प्लीज डोंट गेट कंफ्यूज, इसीलिए मैंने दोनों को मेंशन कर दिया है. सो गाइज, हाउ टू रिमेंबर दिस, इट इज वेरी वेरी सिंपल. Right, very simple. That, see, you could have also added the Swedish East India Company, लेकिन उसका कोई खास contribution नहीं है, जो कि 1720 and 1724, right? तो इसमें कोई खास contribution नहीं होने की वजह से हमने add नहीं किया हुआ है, so you can leave it out. होता क्या है, 1600s पे आप ध्यान रखें इसको, इसका I think सभी को याद ही होगा. So just remember the 1600. In this year, the Royal Charter was issued. Royal Charter was issued. With the charter, East India Company got the monopoly over the trade with, right, over the trade with India and Indies. मतलब इंडिया और उसके आगे के जितने भी एरियाज हैं उनके साथ ट्रेड करने का जो इकलौता अधिकार रहेगा वो किसका रहेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी का रहेगा. लेकिन क्या ये इकलौता अधिकार पूरी दुनिया के लिए था क्या? नहीं, दिस मोनोपोली वाज ग्रांटेड ओनली ओवर द मर्चेंट्स ऑफ द ब्रिटेन, ओवर द मर्चेंट्स ऑफ ब्रिटेन. सो नो अदर मर्चेंट और नो अदर ट्रेडर्स ग्रुप फ्रॉम इंग्लैंड कुड गो टू ट्रेड विद इंडिया, राइट. सिमिलरली इन नीदरलैंड्स इट वॉज इश्यूड इन 1605, सॉरी, दे अराइव्ड इन 1605. Danes, Denmark, they arrived in 1620 and all. So guys, one thing which we cannot miss here, जो हमें miss नहीं करना चाहिए वो क्या है कि ये सारी की सारी companies जो हैं, आप थोड़ा conceptually समझने की कोशिश करें, facts तो आप खुद भी याद कर सकते हैं, right? Concept क्या है इसमें कि सारी की सारी companies जो हैं, they were running on the principle of मर्केंटिलिज्म. कौन सा प्रिंसिपल? मर्केंटिलिज्म. अब ये मर्केंटिलिज्म क्या होता है? मर्केंटिलिज्म मतलब जहां पर गवर्नमेंट जो है एक कंपनी को या ट्रेडर्स के ग्रुप को या ट्रेडर्स को फेवर करने लग जाए और सारी की सारी पॉलिसीज जो है वो ट्रेड ओरिएंटेड या ट्रेड सेंट्रिक पॉलिसीज ही बने. तो अगर आप ये समझ लेंगे तो आपको ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि क्यों इंडिया में इनके अराइवल से लेकर के और 1760s तक इनकी जो पॉलिसीज थी, ईस्ट इंडिया कंपनी की जो पॉलिसीज थी वो डिफरेंट थी. ठीक है ना, डिफरेंट पॉलिसीज थी. क्या पॉलिसीज थी भाई? दे जस्ट वांटेड टू अर्न मोर प्रॉफिट. चाहे वो कैसे भी हो, चाहे वो अपने कॉम्पिटिटर्स को नुकसान पहुंचा करके हो या स्पेशल प्रिविलेजेस हासिल करके हो, लेकिन देन वी सॉ दैट आफ्टर 1760s दिस प्रायोरिटी विल चेंज. नाउ द प्रायोरिटी विल नॉट बी, इट विल नॉट बी टू प्रमोट द एक्सपोर्ट्स फ्रॉम इंडिया, बट इट विल बी टू एंड द इंडियन, राइट, एंड द इंडियन चैलेंज इन द मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी में इंडिया जो है वो दुनिया का जाना माना देश था, सेकेंड लार्जेस्ट जीडीपी था, और इसी टाइम पर यूके में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो रहा था. तो उसकी वजह से क्या चेंजेस आए जिसके चलते
यूके ने अपनी पॉलिसीज इंडिया में बदल दी और इंडिया में उनकी पॉलिसीज बदलने से यहां पर सिर्फ अब ट्रेड के ऊपर असर नहीं पड़ रहा था, बल्कि ट्रेड खत्म होने के साथ साथ यहाँ की इकोनॉमी, सोसाइटी और एडमिनिस्ट्रेशन पर भी पूरी तरीके से ब्रिटिश कंट्रोल होता जा रहा था, ब्रिटिश कंट्रोल होता जा रहा था। ठीक है, तो गाइज इसको आप बहुत ही ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही ध्यान से कंपेयर भी करना है, इसको समझने की बात है ये, राइट? बिकॉज दिस इज नॉट अ फैक्ट बट दिस इज द ग्रेट कॉन्सेप्ट यू हैव टू अंडरस्टैंड नाउ। तो भाई कंपनीज में मर्केंटलिज्म की पॉलिसी है, मर्केंटलिज्म में आपको सिर्फ दो ही चीजें दिखती हैं, एक क्या है, एक है प्रॉफिट और दूसरा क्या है, नेशनल इंटरेस्ट। नेशनल इंटरेस्ट तो अपने देश के लिए कुछ भी करेंगे, राइट? नेशनलिज्म जो है वो थोड़ा सा नया नया कॉन्सेप्ट था इस टाइम पर यूरोप में, एंड सारे के सारे लोग जो देश थे यूरोप के, जो एडवांस कंट्रीज थे, दे वर फाइटिंग अगेंस्ट ईच अदर। एंड व्हाट वाज द पर्पस ऑफ फाइट? मैक्स टू मैक्स प्रॉफिट, ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाना उनका पर्पस था, राइट? और प्रॉफिट कमाने के लिए लेट मी टेल यू, देयर वेयर थ्री डिफरेंट जी, यू नो, तीन जी, यू वी कैन कॉल इट द थ्री जीज। दीज थ्री जीज इंक्लूडेड व्हाट? गॉड, गोल्ड एंड ग्लोरी। गॉड, गोल्ड एंड ग्लोरी। तो अभी अभी हमने देखा कि एज ऑफ राइट डिस्कवरीज या एज ऑफ एक्सपेंशन, राइट, एक्सप्लोरेशन, जो भी आप बोलें उसको, इन द एज ऑफ एक्सप्लोरेशन और डिस्कवरीज स्पेन और पोर्चुगल जो है वो दुनिया भर का चक्कर लगाना शुरू करते हैं, और दे डिसाइड दैट दे हैड दिस थ्री एम्स। गॉड मतलब कि पूरी दुनिया में उनको क्रिश्चियनिटी फैलानी है, गोल्ड मतलब कि उनको सबसे ज्यादा वेल्थ कलेक्ट करना है, और ग्लोरी मतलब उनके एम्पायर का या क्रिश्चियन एम्पायर का या राइट कैथोलिक चर्च एम्पायर का नाम रोशन करना है, राइट? प्रेस्टीज ऑफ द क्रिश्चियनिटी, स्प्रेड ऑफ द क्रिश्चियनिटी एंड मनी। सो थ्री जीज आर बेसिकली टू टारगेट्स, टू टारगेट्स। फर्स्ट टारगेट इज द वेल्थ, सेकेंड टारगेट इज द रिलीजन। तो इंडिया में जो भी आएगा उसका टारगेट या तो वेल्थ रहेगा या तो रिलीजन रहेगा। अमेरिका में भी जो भी जाएगा उसका टारगेट या तो वेल्थ कैप्चर करना रहेगा या तो रिलीजन एक्सपेंड करना रहेगा। अफ्रीका में, अमेरिका में, इंडिया में, जहां जहां पर भी यूरोपियन एडवेंचरर्स जाएंगे अपनी कॉलोनियल, राइट, कॉलोनियल अपना एम्पायर सेटअप करने के लिए, उनका एक ही टारगेट रहेगा, या तो वेल्थ या तो रिलीजन, राइट? इंडिया में क्यों आएंगे वो? सो द फैक्टर्स दैट लीड टू द एडवेंट ऑफ यूरोपियंस इन इंडिया, व्हाई डिड दे अराइव इन इंडिया, इंडिया में क्यों आए? वेरी सिंपल थिंग, राइट? बहुत ही सिंपल रीजन है इंडिया में आने का, राइट? क्या रीजन एग्जैक्टली? वीक रूलर्स एंड फ्रेगमेंटेड पॉलिटी। प्रज्ञा मैडम, वी विल डेफिनेटली कवर दैट पार्ट, राइट, इन द डिफरेंट सीरीज, राइट? सो डोंट वरी, ओके? वीक रूलर्स एंड फ्रेगमेंटेड पॉलिटी। तो इंडिया में जब वो अराइव हो रहे होते हैं, तो अराइवल तो उनका 16th 17th सेंचुरी में हुआ है। उस टाइम पर इंडिया में वीक रूलर्स बिल्कुल नहीं थे, बट फ्रेगमेंटेड पॉलिटी तो तब भी थी। Why? How can we say that? Fragmented polity? Because in India, Deccan was a separate political unit, than the Mughal Empire. ये है कि नहीं गाइस? सही है कि नहीं? आप खुद बताइए, आपने पढ़ा होगा। डेक्कन जो है वो सेपरेट पॉलिटिकल यूनिट था मुगल एम्पायर के कंपैरिजन में। तो हम कह सकते हैं कि देयर फोकस वॉज ऑन द ओशनिक रूट, एंड वेन दे अराइव्ड एट डेक्कन दे वेर अनटच्ड बाय द मुगल्स, अनटच्ड बाय द मुगल्स डोमिनेंस, ऑलराइट? एंड इवन व्हेन द ब्रिटिश अराइव्ड, व्हेन द ब्रिटिश अराइव्ड एट दैट टाइम, द ब्रिटिश एम्बेसडर अंडरस्टूड वन थिंग, दैट जहांगीर इज द बिगेस्ट रूलर इन द सब कॉन्टिनेंट, सो ही रीच्ड टू दैट पार्ट, बट स्टिल फोकस ऑफ ट्रेड दैट वॉज साउथ इंडिया ओनली, राइट? या तो फिर गुजरात या तो फिर साउथ इंडिया, राइट? सो उनकी फैक्ट्रीज जहां पर भी हम लोग देखेंगे, ज्यादातर फैक्ट्रीज जो है वही सूरत, वही मसूलीपट्टनम, राइट, वही कोचीन, ओके?
सेम वही वही एरियाज, डेक्कन के जो कोस्टल एरियाज हैं वहीं पर उनकी फैक्ट्रीज जो है वो स्टैब्लिश होती रहेंगी, राइट। सो द पहला रीजन क्या हुआ, वीक रूलर्स एंड फ्रेगमेंटेड पॉलिटी। सेकेंड रीजन, दैट वॉज द वास्ट वेल्थ ऑफ इंडिया। यू नो वॉट गाइज, सिंस द एंशियंट टाइम्स, फॉर एग्जाम्पल द रोमन सीनेटर प्लिनी द एल्डर ही हैज डिस्कस्ड दैट इंडिया इज एक्टिंग एज द गोल्ड सिंक टू द रोमन एम्पायर एंड वी मस्ट अबॉलिश द ट्रेड विद इंडियंस। सेम ग्लोरियस स्टोरी दैट वॉज ऑलवेज देयर इन इंडिया, ऑलवेज देयर इन यूरोप। एंड वेन द पीपल फ्रॉम कॉन्स्टेंटिनोपल दे रीच्ड टू द अदर पार्ट्स लाइक इटली, लाइक स्पेन, फ्रांस, दे एक्चुअली मेड दीज स्टोरीज इवन पॉपुलर दैट इंडिया इज अ वेरी फैबुलसली रिच कंट्री। सो ऑल ऑफ देम हैड द ड्रीम दैट दे विल गो टू इंडिया एंड दे विल डू द ट्रेडिंग। जैसे आजकल होता है ना कि लोग अमेरिका, जब मैं अमेरिका जाऊंगा और अमेरिका में आई विल जस्ट मेक नो ह्यूज नंबर ऑफ डॉलर्स। सिमिलरली दे ड्रीम्ड ऑफ कमिंग टू इंडिया एंड अर्न लॉट ऑफ मनी। हैवी डिमांड फॉर इंडियन कमोडिटीज। नाउ दीज थिंग्स आर वेरी क्रूशियल, कई कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो सब बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। इंडिया की बनी हुई लग्जरियस और एसेंशियल गुड्स दोनों ही यूरोप में काफी ज्यादा डिमांड में थी। बेस्ट एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं इसका, तो इंडियन टेक्सटाइल्स दुनिया भर में सबसे बड़ा टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर और एक्सपोर्टर जो है वो इंडिया हुआ करता था। कुछ वेराइटीज जो है टेक्सटाइल्स की बहुत ही ज्यादा फेमस थी, इनफैक्ट दे वेर कंसीडर्ड एज अ लग्जूरियस प्रोडक्ट्स। राजा महाराजा जो है यूरोप के, दे यूज टू डेकोरेट देयर बेडरूम्स, देयर यू नो हॉल्स एक्सेट्रा यूजिंग द कॉटन टेक्सटाइल्स परचेज फ्रॉम इंडिया। देयर इवेंचुअल ड्रेसेस वेयर प्रिपेयर फ्रॉम दीज थिंग्स। ओके, बेस्ट एग्जाम्पल दैट वॉज मसलिन, मलमल ऑफ ढाका, मसलिन ऑफ ढाका। कैलिकोज, कैलिकोज एक्चुअली जो है वो कोयम्बटूर का कपड़ा होता था, लेकिन उसका एक्सपोर्ट जो है वो कैलिकट से होता था, तो कैलिकोज के नाम से वो जाना जाने लग गया। बट ओवरऑल कॉटन टेक्सटाइल ही होता था कैलिकोज भी, राइट। इसके अलावा यू माइट हैव हर्ड अबाउट चीन्स, राइट। चीन्स चीन्स और इनको अगर हिंदी में प्रोनाउंस करें तो इनको छींट कहा जाएगा, छींट, लाइक दिस। ओके, छींट। व्हाट वेयर दीज छींट गाइज, हाउ मेनी ऑफ यू हैव सीन दैट कलमकारी पैटर्न ऑफ द पेंटिंग, क्लॉथ पेंटिंग कलमकारी, या फिर पेट्रा ड्यूरा का आपने अगर देखा हो फोटो, पेट्रा ड्यूरा या कलमकारी जैसा मिलता जुलता सा कुछ आर्टिस्टिक डिजाइन कपड़ों के ऊपर, ठीक है ना, कपड़ों के ऊपर ब्लॉक से या फिर डाइज के हेल्प से बनाया जाता था। दैट टाइप ऑफ कॉटन क्लॉथ वॉज कॉल्ड छींट। द क्रेडिट गोज टू द पोर्चुगीज एंड डच, स्पेशली डच पीपल, जिन्होंने छींट दिस क्लॉथ, राइट, इस कपड़े को उन्होंने एक इंटरनेशनल ब्रांड, इंटरनेशनल कमोडिटी बना दिया। एंड कैन यू बिलीव दैट अफ्रीकन स्लेव्स वेयर एक्सचेंज्ड विथ दीज क्लॉथ्स। इन कपड़ों के बदले में अफ्रीका के स्लेव्स बिक जाते थे यूरोपियन मार्केट्स में। दिस वॉज द कंडीशन ऑफ डिमांड। सिमिलरली द पोर्सलीन, पॉटरीज, स्पाइसेस, सिल्क, ये सारी चीजें बहुत ही ज्यादा डिमांड में थी। इनफैक्ट द इंडियन इंडियन फ्रेगरेंसेस, फ्रेगरेंसेस एंड एसेंसेस, ठीक है ना, सेंट या फ्रेगरेंस जो भी आप बोलें, इंडियन फ्रेगरेंसेस, दीज वेयर इन हाईएस्ट डिमांड बाय द फ्रेंच एंड द बेल्जियन मोनार्क्स। तो ये सबके सब लोग खरीदते थे इंडिया से चीजें, और लोगों को लगता था कि यहां पर तो सिर्फ और सिर्फ गोल्ड ही गोल्ड है। सो दे डिसाइडेड टू एडवेंट इन टू इंडिया एंड द फर्स्ट वेयर पोर्चुगीज। यहां तक आई थिंक सभी को समझ में आ गया होगा, दो तीन चीजें हमें पता भी चली होंगी कि, राइट। अच्छा, नाउ वेयर द डच पीपल लिव।
डच पीपल जो है अभी नीदरलैंड्स में रहते हैं, नीदरलैंड्स इज अ कंट्री इन यूरोप। तो आई थिंक अभी तक मोस्ट ऑफ यू माइट हैव अंडरस्टूड कि कौन कौन सी चीजें हम एक्सपोर्ट करते थे। अगर उससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से उसको सॉल्व कर लेंगे। एक क्वेश्चन आपने आराम से कर लिया अभी तक। एक क्वेश्चन इंडिया के ट्रेडिंग कमोडिटीज से रिलेटेड, राइट। नेक्स्ट पोर्चुगीज। सो पोर्चुगीज अराइव फर्स्ट एट द पोर्ट ऑफ कैलिकट। वी ऑल नो दैट स्टोरी दैट जेमोरिन वॉज द रूलर एंड ऑल दैट, राइट। एंड इट इज ऑल्सो वेरी फेमस फैक्ट दैट ही रिटर्न्ड विद 60 टाइम्स ऑफ द टोटल कॉस्ट ऑफ हिज वोयाज, राइट। एंड नॉट ओनली दैट, लेट मी टेल यू, नॉट ओनली दैट, इन 1502 वास्को डगामा रिटर्न्ड अगेन, राइट। ही रिटर्न बैक, ऑलराइट। एंड यू कैन ऑल्सो सी दिस वन, राइट, दिस पर्टिकुलर इमेज। देयर वॉज अनदर ट्रेवलर कॉल्ड कैबरे, कॉल्ड कैबरी, राइट। दिस कैबरल कैबरल रिटर्न, राइट, ही केम टू इंडिया इन 1500। कैबरल एग्जैक्टली सिमिलर पाथ बट स्लाइटली डिफरेंट, एज ही रीच्ड टू द ब्राजील ऑल्सो एंड देन रिटर्न टू अफ्रीका एंड देन केम टू इंडिया। सो गाइज, दिस कैन बी अनदर क्वेश्चन कि राइट, उस ट्रेवलर के बारे में, कैबरल जो है वो ब्राजील होता हुआ उसके बाद वो इंडिया पहुंचा था, कैलिकट ही पहुंचा था वो भी। गाइज ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आप जान सकते हैं, ठीक है। तो वास्को डगामा के अलावा और कौन पहुंचा था, व्हाट वाज द नेम, कैबरल। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट नाउ। सो व्हाट हैपेंड दैट पोर्चुगीज एस्टैब्लिश देयर कॉलोनीज एंड देयर सेटलमेंट्स इन इंडिया अलॉन्ग विद द अदर सेटलमेंट्स इन द अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। फॉर एग्जाम्पल, लुक एट दिस मैप वंस अगेन। ऑल दीज पार्ट्स, द केप ऑफ गुड होप, राइट, द केप वर्डे, देन मेडागास्कर, मोजाम्बिक, ओके, हॉर्न ऑफ अफ्रीका इन इथियोपिया ऑल्सो, देन लंका, ऑल राइट, देन अदन, देन ओके बहरीन, ऑल दीज प्लेसेस, दमन दीव गोवा, ऑल दीज प्लेसेस वेयर द पोर्चुगीज कॉलोनीज। सो अगर एक क्वेश्चन आ जाता है कि द पोर्चुगीज फोकस्ड ऑन कंट्रोलिंग द ट्रेड रूट्स मोर देन एनेक्सिंग द टेरिटरीज इन द कॉन्टिनेंट्स, तो ये स्टेटमेंट सही होगा। दैट पोर्चुगीज फोकस्ड मोर ऑन कंट्रोलिंग द इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स रादर देन कंट्रोलिंग द होल एरिया एंड टेरिटरी एंड अननेसेसरी इंक्रीज देयर एक्सपेंडिचर। दिस इज वाई दे नेवर क्रिएटेड द ह्यूज एम्पायर्स इन एशिया एंड अफ्रीका, बिकॉज दे यूटिलाइज द एशियन ट्रेडिंग पॉइंट्स फॉर देयर कंट्रोल ओवर द ओशनिक रूट्स एंड कलेक्शन ऑफ द ग्रेट मनी इन द फॉर्म ऑफ द टैक्सेस। अकबर ऑल्सो पेड टैक्स दैट वॉज कॉल्ड कार्टज, द परमिट वॉज कॉल्ड कार्टज थ्रू विच ही यूज टू पे द टैक्सेस टू पोर्चुगीज, ऑलराइट। सो फाइनली ही अल्फोंसो डी अल्बुकर्क, ही वॉज द वन, राइट, ही वॉज द वन हु वॉज द सेकेंड गवर्नर ऑफ पोर्चुगीज इंडिया, एंड अंडर हिज रीन गोवा वॉज कैप्चर्ड इन 1510 फ्रॉम द बीजापुर किंगडम एंड दिस बिकेम द कैपिटल ऑफ पोर्चुगीज सेटलमेंट फॉर द नेक्स्ट 451 ईयर्स। 451 सालों के लिए गोवा वॉज अंडर द पोर्चुगीज कंट्रोल, राइट। सो हु वॉज द फर्स्ट गवर्नर, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा। हु वॉज द नेक्स्ट गवर्नर, नीनो डा कुन्हा। सो दीज गवर्नर्स नेम यू डोंट नीड टू रिमेंबर, राइट, एक्सेप्ट अल्मेडा एंड अल्बुकर्क, अल्मेडा एंड अल्बुकर्क, ऑलराइट। नाउ विच वेयर द मेजर एरियाज ऑन विच द पोर्टुगीज वेयर सेटल्ड, गाइज देयर एरियाज इंक्लूडेड द कोस्टल एरियाज ऑफ गुजरात, राइट। यू कैन सी हियर मोस्टली दे वर लोकेटेड ऑन द वेस्टर्न कोस्ट। सो दमन दीव, राइट, दमन दीव, दादर नगर हवेली, राइट, दादर नगर हवेली, देन सेलसेट एंड बसीन, सेलसेट एंड बसीन, चौल एंड बॉम्बे, बॉम्बे एंड चौल हियर, देन दे ऑल्सो हैड कंट्रोल ओवर द गोवा, राइट, अपार्ट फ्रॉम गोवा दे हैड कंट्रोल ओवर कोचीन, राइट, कैलीकट,
They also had control over the St. Thom near Madras, right? And for a while, they also had the control over the Hooghly, but very soon this colony was ended. So we can see that most of the Portuguese settlements were located on the western coast of India. क्वेश्चन का आंसर सॉल्व करने का एक तरीका आपको और बता देता हूं, इनमें से सारे के सारे जो है वो पोर्ट सिटीज भी हुआ करते थे, राइट? तो चौल वगैरह जो है वो पोर्ट सिटीज भी हुआ करते थे. चौल काफी फेमस, आपने अगर लास्ट का पेपर देखा हो तो आई डोंट थिंक उसके पहले आपने चौल देखा होगा कहीं पर, बट नाउ इन एवरीथिंग वी आर सीइंग दैट चौल वाज वेरी फेमस. तभी यूपीएससी में पूछा भी था 2020 में. ऑलराइट, सो दे वेर द फर्स्ट पावर टू एनहांस देयर इन्फ्लुएंस इन इंडिया, बट दे डिक्लाइन वेरी सून. उनका डिक्लाइन हो गया पावर का बहुत जल्दी. क्या वजह थी उनके डिक्लाइन की? सबसे मेजर जो वजह थी वो क्या थी? इंक्रीजिंग कंपटीशन. कंपटीशन जो है वो काफी बढ़ चुका था, स्पेशली द कंपटीशन वाज कमिंग फ्रॉम द डच पीपल, राइट? एग्जैक्टली एग्जैक्टली प्रज्ञा, टुडे वी ऑल्सो हैव द बेडशीट्स ऑफ द चीट, राइट? सो डच लोगों से काफी ज्यादा कॉम्पिटिशन मिल रहा था उनको, एंड ब्रिटिश ऑल्सो वेयर गिविंग द टफ कॉम्पिटिशन टू देम. एंड दिस इज वाई वट हैपन, दिस इज वाई द पोर्चुगीज स्टार्टेड लूजिंग आउट. यस, सो ब्रिजेश कुमार हैज टोल्ड वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट नील वॉज यूज फॉर द, राइट? नील वॉज यूज फॉर द चीन्स. बिल्कुल सही बात है, मसलिन जो है वो मलमल होता है. आई थिंक मुस्तफा अली, आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया था, ठीक है? सो दैट्स वेरी गुड गाइज दैट यू आर हैविंग द इंफॉर्मेशन इनफ. ऑल राइट, पहला रीजन उनका इंक्रीजिंग कॉम्पिटिशन, और दूसरा रीजन क्या था? पोर्चुगीज वेयर नेग्लेक्टेड, राइट? पोर्चुगीज वेयर नेग्लेक्टेड बाय हुम? बाय देयर ओन किंग, बाय देयर ओन किंग. व्हाई? बिकॉज द पोर्चुगाल केम अंडर द कंट्रोल ऑफ स्पेन एंड द रूलर फिलिप सेकेंड डिड नॉट केयर फॉर द पोर्चुगीज डोमिनियन. ही डिड नॉट मैनेज देम वेल, ही डिड नॉट केयर फॉर द सेटलमेंट्स इन इंडिया, एंड दिस इज वाई वट हैपेंड. स्लोली द पोर्चुगीज सेटलमेंट इट जस्ट रिमेन्ड स्टैगनेंट, नो चेंजेस व्हाटसोएवर, स्टैगनेंट. यू विल आस्क द क्वेश्चन दैट व्हाई विल ब्रिटिश, व्हाई डिड ब्रिटिश नॉट ट्राई टू एनेक्स दैट? बिकॉज इट वॉज यूजलेस. The British had Bombay. They needed Bombay. They had Bombay. British will do nothing of the small ports, right? Tiny settlements, just for the sake of battle. And also, British were on the friendly terms with Portugal, and this is why they simply did not touch the colonies of the Portugal. They were not sure that they wanted to spread a religion or they wanted to create the wealth. Their religious policy actually backfired them because due to the religious interference, I think you remember that during Shah Jahan, Portuguese were killed brutally. Portuguese were massacred brutally. Right, massacred brutally. And why so? Actually, Shahjahan, Jahangir, right? Both of them had some hatred towards the Portuguese. But Shahjahan was a more staunch follower of the Islam, and also he was more concerned about the administrative control. And when he found that the Portuguese were misusing the trade concessions given by Akbar and Jahangir in the Deccan area and in the coastal areas of Gujarat, Shahjahan punished and almost 10,000 Portuguese were killed, and some of them accepted Islam also. So overall, we can say that their military ambitions in India, they were overlapped by the religious policy of Portuguese when they tried to expand Christianity. It was hated by the Deccan sultans as well as the Mughals. So their policy did not allow them to consolidate. In 17th century, the Dutch also started gaining power and they started expelling the Portuguese from the parts of the country. All right. So the next power will be Dutch power. Dutch power.
Guys, Dutch were powerful. Why? Because they had the most advanced trading system. Let me tell you that it is the Dutch East India Company or the United East India Company of the Netherlands, right? Which was the first registered company of the stock exchange. And guys, London Stock Exchange or the New York Stock Exchange, these are not the oldest stock exchanges. It is the Amsterdam Stock Exchange, which is the oldest stock exchange in the world. And in that stock exchange, this was the first company to be registered. And guys, this is why the Dutch East India Company was very efficient and very powerful, because the declaration of the Dutch States General, right? We can call it the Dutch Parliament, right? Dutch States General, they had already empowered the company to make wars, conclude treaties, acquire territories, build fortresses. What can we realize from this? That Britain was not sure that what it wanted from its company. Portuguese were not sure that what did they want from their company. But Dutch were very sure that they wanted the company to conquer the different parts of the world. चाहते थे कि वो कब्जा करे दुनिया के दूसरे देशों पर. डे वन से फंडा बिल्कुल क्लियर था कि कॉलोनीज बनानी है अपनी, राइट? एंड इन दिस जर्नी दे कॉन्कर्ड जकार्ता एंड एस्टैब्लिश्ड बटाविया ऑन द रूइंस ऑफ जकार्ता. दे ऑल्सो ब्लॉकेडेड गोवा. हाउएवर, गोवा वॉज रिटर्न टू पोर्चुगीज. कैप्चर्ड मलक्का. इट वॉज अंडर द कंट्रोल ऑफ पोर्चुगीज. डच रिप्लेस्ड देम. दे कैप्चर्ड द सीलोन ऑल्सो, लंका. Under the control of Portuguese, Dutch captured Lanka also. And at the same time, they also came to India and established the factories in Gujarat, in the Coromandel coast, right? And which were the major factories? Masulipatnam, the first factory. Guys, first factory से कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं. जैसे कि अगर पोर्चुगीज की बात करें तो पोर्चुगीज का जो सबसे पहला फैक्ट्री सेटलमेंट हुआ था वो हुआ था कोचीन में, ना कि कालीकट. कालीकट में नहीं, कोचीन. और भाई, कोचीन में हुआ था. और उसके बाद उनका जो इंपॉर्टेंट सेंटर था या अर्लीस्ट कैपिटल थी वो कोचीन ही थी. देन पोर्चुगीज ट्रांसफर देयर कैपिटल टू गोवा. डच के केस में थोड़ा सा डिफरेंस है. इनका जो फर्स्ट सेटलमेंट था वो था मछलीपट्टनम पे, लेकिन इनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस था वो था पुलीकट. कहां पे था? पुलीकट, राइट? ऑन द कोरोमंडल कोस्ट. देन सूरत, देन बिमलीपट्टनम, कराईकल, चिंसुरा, कासिम बाजार, बरानगर, पटना, बालासोर, नागपट्टनम, कोचीन, ये सारी प्लेसेस पर डच फैक्ट्रीज स्टैब्लिश हो चुकी थी, राइट? इनका ऑफिशियल सेंटर जो था वो था पुलिकट, और ब्रिटिश ऑफिशियल सेंटर जो था कुछ टाइम के लिए, ठीक है ना, कुछ टाइम के लिए वो था विशाखापट्टनम या मसूलीपट्टनम, राइट? थोड़ा सा डिस्टेंस है दोनों में, काफी मतलब डिस्टेंस अंतर है. लेकिन विशाखापट्टनम में ब्रिटिश लोगों ने अपना सेटलमेंट तैयार किया था, लेकिन उनकी जर्नी थोड़ी सी अलग है. वी विल डिस्कस इंग्लिश जर्नी की बात कर लें थोड़ा सा. कंपनी का फॉर्मेशन 1599 में हो गया था, लेकिन रिकॉग्नाइज हुआ 1600 में थ्रू द रॉयल चार्टर इश्यूड बाई क्वीन एलिजाबेथ. ऑलराइट, क्वीन एलिजाबेथ का ये चार्टर जो था काफी इंपॉर्टेंट चार्टर था, क्योंकि 15 साल के लिए, 15 ईयर्स के लिए इसने क्या किया, मोनोपोलिस्टिक राइट्स दे दिए. आप लोगों ने इकोनॉमी पढ़ा होगा, आपको पता होगा कि मोनोपोली का मतलब क्या होता है. तो इस राइट के अंदर में इंडिया के साथ ट्रेड करना या इंडियन मार्केट के ऊपर अगर कोई एक ट्रेडर इंग्लैंड से जा सकता है तो वो ट्रेडर सिर्फ और सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी का ही होगा, किसी और एसोसिएशन का, किसी और लेवल का इंडिविजुअल नहीं जा सकता. वो ऑफिशियल नहीं माना जाएगा, पर्सनल भले ही चला जाए, और उसके अगेंस्ट फिर ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो एक्शन भी ले सकती है, ठीक है? तो ये सिस्टम जो इन्होंने 1600 में शुरू किया, ये
मोनोपोली का सिस्टम खत्म होगा कब? 1813 के चार्टर एक्ट से खत्म होगा। 1813 के चार्टर एक्ट से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मोनोपोली थी इन द ट्रेड विथ इंडिया, वो मोनोपोली खत्म हो गई, एक्सेप्ट चाय का ट्रेड और ट्रेड विथ चाइना, वो अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली में रहेगा। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपली कनेक्टेड एक दूसरे से है, आप इसको ध्यान में रखें। शुरुआत में तो 15 साल के लिए बात की गई थी, फिर आप देख रहे हैं कि 1813 तक तो कैसे चल रहा गया, लेकिन जो 15 साल की बात की गई थी दरअसल में, उसको 1609 में, कितने साल टाइम पे, 1609 में उसको इनफाइनाइटली बढ़ा दिया गया, इनफाइनाइटली बढ़ा दिया गया, उसके बाद 1793 में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास अलग अलग चार्टर्स इशू किए जाते रहेंगे। तो फर्स्ट चार्टर एक्ट आता है 1793 में, जो कि 20 साल का एक्सटेंशन देता है। फिर ऐसे 20 20 साल का एक्सटेंशन चलता रहेगा 1813 में, 1833 में, लेकिन दिस एक्सटेंशन विल स्टॉप इन 1853। वो जो मोनो एक्सटेंशन है कि ईस्ट इंडिया कंपनी को 20 साल और काम करने देते हैं इंडिया में, वो 1853 में रुक जाएगा। और इनफैक्ट 1833 में तो ईस्ट इंडिया कंपनी को ट्रेड करने से ही रोक दिया जाएगा। ऑलराइट, तो इंग्लिश एज अ ट्रेडिंग कंपनी, उनकी जर्नी इंडिया में कब से कब तक है? 1608 से लेकर के 1833 तक है। ठीक है, 1833 तक। इस जर्नी में काफी सारे चेंजेस आते हैं, एक बार हम लोग देखेंगे क्या क्या चेंजेस आते हैं। तो शुरुआत इनकी होती है सबसे पहले कि वो जहांगीर के कोर्ट में कैप्टन विलियम हॉकिंस जो है, कैप्टन विलियम हॉकिंस पहुंचते हैं 1608 में, एंड ही ट्राइज टू गेट परमिशन फॉर द फैक्ट्री, लेकिन वो मिलता नहीं है क्योंकि जहांगीर को इनका जो लाया हुआ वाइन का ब्रांड था वो पसंद नहीं आया था। तो जहांगीर वॉज नॉट हैप्पी विद दिस गिफ्ट्स गिवन बाई दिस फेलो, एंड आफ्टर मच प्लीडिंग, यू नो मच मोर प्लीडिंग, जहांगीर ग्रांटेड द परमिशन टू एस्टैब्लिश द फैक्ट्री एट सूरत इन 1612। अगर एक क्वेश्चन आ गया कि अरेंज द फॉलोइंग सेटलमेंट्स और फॉलोइंग यूरोपियन सेटलमेंट्स इन द करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, और उसमें आपको सेटलमेंट्स का नाम दे दिया गया क्या, कराइकल, कराइकल फ्रेंच सेटलमेंट, उसमें आपको नाम दे दिया गया बॉम्बे, बॉम्बे पोर्चुगीज सेटलमेंट, उसमें आपको नाम दे दिया गया सपोज सूरत इंग्लिश सेटलमेंट, और मसूलीपट्टनम इंग्लिश सेटलमेंट। ठीक है, तो इसमें से आप सही आंसर को कैसे मार्क करेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ कौन से सीक्वेंस पर रखेंगे? तो गाइस सबसे पहले बॉम्बे पोर्चुगीज सेटलमेंट आएगा, दैट इज वन। दूसरे नंबर पर मसूलीपट्टनम इंग्लिश सेटलमेंट आएगा, तीसरे नंबर पर सूरत इंग्लिश सेटलमेंट आएगा, और चौथे नंबर पर कराइकल फ्रेंच सेटलमेंट आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन कई बार आपको देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ कुछ अननोन टाइप के प्लेसेस, जैसे कि ट्रांक बार, ट्रैंक बार, अब ये आपने शायद नाम कई लोगों ने ना सुना हो। इस तरीके के कुछ अननोन टाइप के कॉलोनियल सेटलमेंट्स का नाम दे दिया जाएगा, और दे विल आस्क टू मैच द करेक्ट करेक्ट कॉलोनाइजर। ठीक है, तो वो भी एक चीज का आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, वो भी एक चीज का ध्यान में रखना है आपको कि कैसे उनकी प्लेसेस को आपको याद रखना है। ठीक है ना, इफ वी सी इफ वी सी द अदर पार्ट्स, फॉर एग्जाम्पल द एक्सपेंशन ऑफ द ब्रिटिश इन दिस ड्यूरेशन ऑफ 1608 टू 1833, कहां कहां पर एक्सपेंड होते हैं अपने ट्रेड सेटलमेंट में, तो 1615 में थॉमस रो ही बिकेम द अनदर विजिटर, अगले विजिटर हो जाते हैं, और उनके बाद आने के बाद से ही रिसीव्ड एन इंपीरियल फरमान। अंडर दैट इंपीरियल फरमान द इंग्लिश स्टार्टेड एक्सपेंडिंग देयर सेटलमेंट्स। ठीक है, अब इनकी जर्नी आप एक बार थोड़ा सा देख लीजिए शॉर्ट में। 1690 में
सॉरी पहले तो 1668 में, 1668 में पोर्चुगीज प्रिंसेस वॉज मैरिड टू द ब्रिटिश द इंग्लिश किंग राइट, एंड चार्ल्स सेकेंड ही गॉट द डावरी इन द फॉर्म ऑफ बॉम्बे. द बॉम्बे सेटलमेंट ऑफ पोर्चुगीज वॉज गिफ्टेड टू ब्रिटिश. एंड इन 1671 और 72 इट वॉज लीज्ड टू द ईस्ट इंडिया कंपनी राइट, लीज्ड टू द ईस्ट इंडिया कंपनी. उसके पहले अगर बात करें तो 1639 में राइट, 1639 में व्हाट हैपेंड, ब्रिटिश रिसीव्ड अ लैंड ग्रांट फ्रॉम द लोकल रूलर ऑफ तंजौर राइट. उसको उनको क्या बोला, एक लैंड ग्रांट मिलता है जिसमें कि मद्रास विलेज था, और उस मद्रास विलेज में उन्होंने क्या किया, एक सेटलमेंट सिट अपना एस्टैब्लिश किया 1639 से. तो पहला सेटलमेंट कौन सा हो गया भाई 1639 में, मद्रास, फर्स्ट सेटलमेंट विच बिकेम अ प्रेसिडेंसी. दूसरा सेटलमेंट हो गया कौन सा 1672 में, बॉम्बे, जो कि सेकेंड प्रेसिडेंसी. और लास्ट में 1699 में, 1699 में इनको सूतानाती, ठीक है ना, एक विलेज मिला था सूतानाती, और 1699 में सूतानाती, ठीक है ना, गोविंदपुर और कालीकाता, कौन सा, कालीकाता, ये विलेजेस इनको मिल जाते हैं, ठीक है ना, थ्रू द ग्रांट. एंड दीज विलेजेस वेयर यूज्ड बाय द कंपनी टू क्रिएट द फोर्ट विलियम और द फोर्ट विलियम और द सेटलमेंट एट कैलकटा. तो अब इनके पास तीन बड़े इंपॉर्टेंट और परमानेंट टाइप के सेटलमेंट हो गए हैं. मद्रास, इट हैड द फोर्ट राइट, सेंट जॉर्ज, फोर्ट सेंट जॉर्ज. मद्रास के पास में ही एक और जगह है जिसका नाम फोर्ट डेविड था, वो भी इनके पास है. इनके पास एक और फोर्ट जो है कोलकाता में, जिसका नाम है फोर्ट विलियम, ठीक है ना. और इसके अलावा बॉम्बे में इन्होंने फोर्टिफिकेशन नहीं किया बिकॉज ऑलरेडी ये आइलैंड था, तो राइट काफी ज्यादा सिक्योर अरेंजमेंट था यहां. तो ये सारी चीजें क्या शो करती है कि ब्रिटिश हैड द इंपीरियलिस्ट डिजाइन सिंस बिगिनिंग. बस वो डिस्प्ले नहीं कर रहे थे बिकॉज ऑर्डर्स नहीं थे उनके होमलैंड से ऐसा करने के. फिर क्या होता है, इनको कंसेशंस मिलते जाते हैं, कंसेशंस मिलते हैं. सबसे पहला औरंगजेब से मिलता है कंसेशन टू ट्रेड ड्यूटी फ्री, ठीक है ना, ड्यूटी फ्री, ड्यूटी फ्री ट्रेड करने का कंसेशन मिल जाता है. क्यों मिलता है, बिकॉज इसकी डिमांड थी. लेकिन उस डिमांड को फुलफिल होने के बाद दे मिसयूज्ड. तो 1690 से लेकर के 95 के बीच में वी गेट टू सी द चाइल्ड वॉर. चाइल्ड वॉर, चाइल्ड वॉर क्यों, बिकॉज होता ये है राइट, होता ये है इसमें कि जो ब्रिटिश सेटलमेंट्स रहते हैं बंगाल के, दे वर रिपीटेडली इंटरफेयरिंग विद द लोकल मुगल एडमिनिस्ट्रेशन. तो मुगल गवर्नर जो है शाइस्ता खान, बंगाल के शाइस्ता खान, ही पनिश्ड द आर्मी बाई इन्फ्लिक्टिंग अ क्रशिंग डिफीट. बहुत बुरी तरीके से डिफीट कर देते हैं, और यहां पर बुरी तरीके से प्लीड करते हैं कौन, जो ब्रिटिश सेटलर्स रहते हैं कहां पर, औरंगजेब के कोर्ट में, एंड दे गॉट देयर रिसोर्सेस बैक राइट. तो वो एक बड़ा ही टर्निंग पॉइंट था कि अगर वो प्लीड नहीं करते, अगर वो प्लीड नहीं करते और वहीं से उनको वापस भेज दिया जाता तो शायद आगे की कोई भी कहानी हम सुनते ही नहीं राइट. तो ये आपके लिए एक क्वेश्चन बन जाता है कि चाइल्ड वॉर जो है वो किससे रिलेटेड है, ब्रिटिश से रिलेटेड है. कौन इन्वॉल्व था उसमें, शाइस्ता खान इन्वॉल्व था. चाइल्ड जो है वो एक्चुअल में ब्रिटिश लीडर का नाम था, ठीक है ना, ये कोई बच्चे का नाम नहीं था, ब्रिटिश लीडर का नाम था जो कि उस टाइम पर
लीड कर रहा था बंगाल में ब्रिटिश सेटलमेंट्स को, ठीक है। ये सारी चीजें हो जाती हैं एक तरफ, लेकिन गोल्डन फरमान जिसको बोला जाता है, गोल्डन फरमान, वो गोल्डन फरमान जो है वो ब्रिटिश को मिलता है फर्रुखसियर से। तो फर्रुखसियर से क्यों मिलता है गोल्डन फरमान? बिकॉज फर्रुखसियर वॉज सफरिंग विद सर्टेन इलनेस दैट वॉज ट्रीटेड बाय द ब्रिटिश डॉक्टर एंड ही बिकेम वेरी हैप्पी टू प्रोवाइड दिस गोल्डन फरमान। इस गोल्डन फरमान की वजह से क्या होता है, मुर्शीद कुली खान जो है, जो कि बंगाल के गवर्नर हुआ करते थे उस टाइम पर, ही बिकेम एंग्री, वो नाराज हो जाते हैं मुगल एम्परर से और कभी भी वापस नहीं आएंगे दिल्ली। बंगाल में अपना सेल्फ या अपना ऑटोनोमस स्टेटस का रूल चलाना शुरू कर देंगे वो, राइट। और इस फरमान की स्पेशलिटी क्या है कि इसमें ब्रिटिश गॉट द राइट टू ट्रेड ड्यूटी फ्री इन होल बंगाल। और इतना ही नहीं, ये राइट इनको मिला तो ये एक्सक्लूसिव राइट था, ये किसी और ट्रेडर के पास नहीं था, इंडियन ट्रेडर्स के पास भी नहीं था। तो इतना प्रेफरेंस दिए जाने की वजह से नाउ ब्रिटिश ट्रेडर्स वेर मेकिंग मच मोर प्रॉफिट देन एनीबडी एल्स, एनी अदर ट्रेडर। इसका नतीजा क्या होता है दैट ब्रिटिश गाइज डू नॉट फॉरगेट दैट गोल्ड ग्लोरी एंड गॉड, वो भूलना नहीं है आपको। तो यहां पर ग्लोरी और गॉड के लिए तो नहीं आए थे, यहां पर ब्रिटिश आए थे गोल्ड या पैसे के लिए। तो पैसे का जो उनको सोर्स एक मिलना शुरू होता है, सो देयर पर्सनल ग्रीड ऑल्सो स्टार्टेड इंक्रीजिंग, बढ़ने लग जाती है ग्रीड उनकी। और दे ट्राइड टू कंट्रोल द पॉलिटिकल पिक्चर और पॉलिटिकल सिनेरियो ऑफ इंडिया। उनको लगता है कि इंडिया में अगर हम पॉलिटिकल सिनेरियो को थोड़ा सा कंट्रोल में कर लें, अपने अकॉर्डिंग कुछ फ्रेंडली रूलर्स को अगर कहीं कहीं पर बिठा दें जहां पर हमारे सेटलमेंट्स हैं, तो शायद हमें ज्यादा कंसेशंस मिल सकते हैं या हमारा ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये भूलना नहीं है आपको कि हम अभी भी 1760s के पहले की बात कर रहे हैं, ठीक है। और उसके अंडर में अगर हम देखें तो अभी भी ब्रिटिश की पॉलिसी क्या है, मर्केंटाइल पॉलिसी से ही अभी भी वो ट्रेड पॉलिसीज अपनी तैयार कर रहे हैं। तो उनको कंट्रोल सिर्फ थोड़ा बहुत चाहिए, खासकर उन एरियाज में जहां पर उनका उनका एडमिनिस्ट्रेशन है। फॉर एग्जाम्पल, कहां पर कंट्रोल चाहिए उनको, ये एरिया कर्नाटक कोस्ट बोलते हैं उसको, 18th सेंचुरी में कर्नाटक कोस्ट के उसमें ही मद्रास लोकेटेड है। तो उनको इस एरिया में अपना इन्फ्लुएंस चाहिए। यहां पर कैलकटा लोकेटेड है और इस एरिया को सबको पूरा बंगाल है, राइट। तो इनको बंगाल में थोड़ा सा कंट्रोल चाहिए। क्या ये मराठास के साथ कंट्रोल छीलने की सोच भी सकते थे क्या उस टाइम पर? आंसर है नेवर, राइट। दे कुड नॉट इवन थिंक दैट दे कुड हैव स्नैश्ड द कंट्रोल ओवर द मराठवाड़ा एरिया बिकॉज बॉम्बे वॉज लोकेटेड देयर, बिकॉज दिट वॉज रूल्ड बाई मराठास, ठीक है। तो धीरे धीरे इनकी कॉन्स्पिरसीज वगैरह बढ़ने लगेंगी, हम लोग देखेंगे इनकी कॉन्स्पिरसीज के बारे में, खासकर इनका जो स्ट्रगल रहेगा या इनके जो फाइट्स रहेंगे अगेंस्ट द यूरोपियन पावर्स, ठीक है ना, और अगेंस्ट इंडियन पावर्स, दोनों को ही हम लोग अभी देखेंगे, ठीक है। तो बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर लेकिन दो बहुत ही डिफाइनिंग मोमेंट्स होते हैं। बैटल ऑफ प्लासी में कौन कौन कंटेस्टेंट्स थे भाई? इसमें कंटेस्टेंट्स थे रॉबर्ट क्लाइव वर्सेस सिराजुद्दौला। अब ये सिराजुद्दौला कौन है? तो अगर आपकी मैं बात करूं तो बंगाल के नवाब जो हैं, मुर्शीद कुली खान वॉज फॉलोड बाई शुजाउद्दौला, नवाब शुजाउद्दौला। उसके बाद जो हैं वो आते हैं अली वर्दी खान जो है वो लास्ट स्ट्रांग रूलर बोले जा सकते हैं बंगाल के, जिन्होंने कि 1739 से लेकर के और 1756 तक रूल किया। उसके बाद इनके सन इन लॉ का नंबर था जिसका नाम था मीर जाफर, लेकिन सन इन लॉ का नंबर लगा ही नहीं बल्कि ग्रैंडसन का नंबर लग गया जिनका नाम था सिराजुद्दौला, ठीक है। तो सिराजुद्दौला के नवाब बन जाने की वजह से मीर जाफर वॉज नॉट एट ऑल हैप्पी।
और साथ ही साथ सिराजुद्दौला बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड इंसान था, तो इसकी वजह से ब्रिटिश वेयर ऑल्सो नॉट वेरी हैप्पी बिकॉज ब्रिटिश वेयर विलिंग टू गेट मोर कंसेशंस, ना कि उनको रेस्ट्रिक्शंस चाहिए थे। और सिराजुद्दौला ने क्या किया, नवाब बनते ही ब्लैक होल ट्रेजिडी कर दी। ब्लैक होल ट्रेजिडी, ये क्या होता है भाई? ब्लैक होल ट्रेजिडी क्या होती है? एक बहुत ही छोटे से रूम में, राइट, बहुत ही छोटे से रूम में 100 के आसपास ब्रिटिश मर्चेंट्स, आप सोल्जर बोल लीजिए, मर्चेंट बोल लीजिए, उनको क्लोज कर दिया एंड मेनी ऑफ देम डाइड ड्यू टू द सफोकेशन, राइट। सो दिस इज कॉल्ड एज द ब्लैक होल ट्रेजेडी, ठीक है ना। या फिर एक और रीजन था जिसके चलते ब्रिटिश वेयर नॉट हैप्पी विद सिराजुद्दौला, वो ये था दैट अली वर्दी खान व्हेन ही वाज अलाइव ही कॉन्स्टेंटली स्टॉप्ड द ब्रिटिश फ्रॉम द फोर्टिफिकेशन ऑफ देयर सेटलमेंट्स। यही काम सिराजुद्दौला भी करता है, लेकिन ब्रिटिश लोगों ने मना कर दिया एंड दे केप्ट ऑन मेकिंग द फोर्ट्स अराउंड देयर सेटलमेंट। अपनी कॉलोनी के आसपास वो किले बना रहे थे, डिफेंस वेपन्स इकट्ठा कर रहे थे। ऑल दीज थिंग्स वेयर नॉट राइट, नॉट एक्सेप्टेबल टू द नवाब ऑफ बंगाल एंड ही वेंट विद एन आर्मी, आर्मी के साथ गया, फोर्ट विलियम पर पहुंचा और फोर्ट विलियम के जितने भी सेटलमेंट्स वगैरह थे उनको डिमोलिश कर दिया। ब्रिटिश लोगों का काफी नुकसान किया। तो इस डिमोलिशन की वजह से भी दूसरा जो है वजह रीजन मिल जाता है जिसके चलते सिराजुद्दौला और ब्रिटिश कंपनी में लड़ाइयां हो जाती हैं, और उस बैटल को बोलते हैं बैटल ऑफ प्लासी, जहां पर कि मीर जाफर, राइट, अमी चंद, राइट, दुर्लभ राय, ऐसे बहुत सारे जो है वो जगत सेठ, ऐसे बहुत सारे लोग जो कि उस टाइम के कंटेम्प्रेरी सोसाइटी के नए नवेले सेक्शन, जिनका नाम था जमींदार, नए नवेले सेक्शन जिनका नाम था जमींदार, उस कैटेगरी से बिलोंग करते थे। और उन्होंने नवाब को, अपने खुद के नवाब को सपोर्ट नहीं किया बल्कि ब्रिटिश कंपनी को सपोर्ट किया। क्यों? क्योंकि कंपनी और ये जमींदार या ये जो रिच मर्चेंट्स थे, ये लोग आपस में मिल करके करप्शन करते थे और गवर्नमेंट को चूना लगाते थे, राइट। तो इनके जो करप्शन करने के पीछे जो वजह थी वो क्या थी? एक्चुअली कंपनी के पास जो है वो एजेंट्स हुआ करते थे, एजेंट्स जिनको बोलते थे गुमाश्ता। गुमाश्ता, ये एजेंट्स जो हैं गुमाश्ता, ये जाते थे इंडियन ट्रेडर्स और मर्चेंट्स के पास जो कि फाइनेंस करते थे उनके इंडिविजुअल ट्रेड ऑर्डर्स को, और ऐसे फाइनेंशियल बैंकर्स को या मर्चेंट्स को बोलते थे बनिया, राइट, बनिया। तो ये बनिया या गुमाश्ता जो है, ये दोनों ही इंडियंस हुआ करते थे जो कि कंपनी के लिए या कंपनी के साथ काम करते थे। गुमाश्ता कंपनी के लिए एजेंट का काम करता था और बनिया कंपनी के साथ ट्रेडर और मर्चेंट्स के तौर पर काम करते थे, ठीक है। तो ये जो वजह थी जिसके चलते कंपनी के और जमींदारों के और ट्रेडर्स के बीच में एक अच्छा खासा नेक्सस बन गया था, उसकी वजह से सिराजुद्दौला का किसी ने सपोर्ट नहीं किया और उसको डिफीट का सामना करना पड़ा। आगे क्या होता है वो सारी चीजें हम लोग देखेंगे अभी। बैटल ऑफ बक्सर जो है वो 1764 में हो जाता है गाइज। यहां पर मीर कासिम जो बंगाल के नवाब होते हैं उस टाइम पीरियड पे, और शुजाउद्दौला अवध के नवाब होते हैं, इनको मुगल एम्परर शाह आलम के साथ मिल करके लड़ना था ब्रिटिश के अगेंस्ट, लेकिन ब्रिटिश ने इन सबको अकेले ही डिफीट कर दिया, ठीक है। वहां पर हेक्टर मुनरो करके एक ऑफिसर का रोल भी काफी अप्रिशिएबल रहा है, जिसके चलते क्लाइव जो है, लॉर्ड क्लाइव जो कि उस टाइम पर गवर्नर हुआ करते थे, उन्होंने दो ट्रीटीज साइन की। एक ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद जो कि साइन की उन्होंने नवाब के साथ, और दूसरी ट्रीटी जो उन्होंने साइन की वो थी मुगल एम्परर के साथ, राइट, मुगल एम्परर के साथ। दोनों ट्रीटी 1765 में ही साइन होती हैं और दोनों ट्रीटीज इलाहाबाद में ही साइन होती हैं, तो उनका नाम और ईयर सेम ही रहेगा, ठीक है। कंडीशंस क्या क्या थी सबको पता होगा, एक बार रिवाइज करते हैं फटाफट इसको कवर करते हुए। कंडीशंस ये थी कि नवाब जो हैं वो क्या करेंगे, इलाहाबाद का और कोरा का, ये दो डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं सरेंडर कर देंगे ये किसको, मुगल एम्परर को। और इसके अलावा नवाब क्या करेंगे, 50 लाख रुपीस का फाइन भरेंगे ब्रिटिश कंपनी के अकाउंट में, क्योंकि
फाइट करनी पर ब्रिटिश कंपनी का नुकसान हुआ है। मुगल के साथ, शाह आलम के साथ क्या ट्रीटी साइन की गई भाई, कि आप जो है वो कंपनी को दीवानी और निजामत के अधिकार आप प्रोवाइड करेंगे, और इसके बदले में कंपनी क्या करेगी, कंपनी आपको 26 लाख रुपीज पर ईयर का एक एस्टिमेटेड इनकम आपको प्रोवाइड कराएगी, परमानेंट इनकम आपको प्रोवाइड कराएगी, ठीक है ना। लेकिन साथ ही साथ कंपनी को आपसे मतलब मुगल एम्परर से 53 लाख रुपीज भी चाहिए पर ईयर। क्यों चाहिए? क्योंकि निजामत के फंक्शंस को पूरा करने के लिए बंगाल के पास पैसे नहीं है, और मेरे बिहाफ पर जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होंगे बंगाल के नवाब, वो निजामत फंक्शन को फुलफिल करेंगे, तो हमें नवाब को ये पैसे देने पड़ेंगे। इट्स वेरी सिंपल गाइज, आई एम जस्ट ट्राइंग टू एक्सप्लेन इट इन अ वेरी कन्वर्सेटिव मैनर सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड वेरी वेल। तो ये फंडा जो है उनका क्लियर हो गया, और इसमें आपने देखा कि कैसे डिप्लोमेटिकली जो है वो मुगल एम्परर के हाथों से उन्होंने पावर भी ले ली, कलेक्शन की, और पैसे भी ले लिए एक्स्ट्रा, ठीक है ना। फिर बात आ जाती है भाई फ्रेंच कंपनी की, तो फ्रेंच कंपनी की अगर बात करें, फ्रेंच कंपनी, संध्या मैडम एक्चुअली दिस क्लास इज राइट मेंट फॉर इंग्लिश ओनली, आई हैव बीन प्रोवाइडिंग द क्लासेस इन इंग्लिश ऑल्सो, बट मेनी पीपल आर ऑल्सो आस्किंग फॉर द क्लास इन हिंदी, सो इट्स जस्ट आई एम ट्राइंग टू बैलेंस इट हियर, राइट। सो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, इट वॉज फॉर्म्ड बाई कॉलबर्ट अंडर द स्टेट पैटर्नेज, तो इट वॉज अ गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड कंपनी, सरकारी कंपनी थी ये, एंड फर्स्ट फ्रेंच फैक्ट्री इस्टेब्लिश इन सूरत बाई फ्रेंको कैरोन इन द 1668। नेक्स्ट वॉज सेटअप इन मसूलीपट्टनम, ऑल राइट, इन मसूलीपट्टनम, बट फ्रेंच कंपनी कुड नॉट अचीव मच सक्सेस, एंड वाई सो, बिकॉज वाई सो, बिकॉज फ्रेंच वेयर एक्चुअली स्टेट रेगुलेटेड कंपनी, एंड दे वर नॉट फ्री टू टेक देयर ओन डिसीजंस, दे वर नॉट एज फ्लेक्सिबल एंड क्विक एज द ब्रिटिश वेयर व्हाइल डिसाइडिंग देयर पॉलिसीज एंड देयर एक्शंस। दिस इज वाई व्हाट हैपेंड दैट ब्रिटिश बिकेम सक्सेसफुल इन इंडिया एंड फ्रेंच कुड नॉट अचीव दैट सक्सेस, ऑल राइट। सो अनदर सेटलमेंट, सो गाइज फ्रेंच वेयर गिवेन द साइट इन बंगाल ऑल्सो, दैट साइट बिकेम फेमस एज चंद्रनगर, चंद्रनगर, इट वॉज गिफ्टेड टू देम बाई शाइस्ता खान द नवाब ऑफ बंगाल। इन द सेम टाइम पीरियड द यूरोपियन राइवलरीज इन यूरोप राइट बिटवीन द डच एंड फ्रेंच दैट ऑल्सो अफेक्टेड द पोजिशन ऑफ फ्रेंच इन इंडिया बिकॉज डच कंट्रोल्ड द पॉन्डिचेरी इन 1693, राइट, 1693। However, it was restored to the French in 4 years or self. Later, French expanded their settlements in Mauritius, Mahé and Karaikal. Mauritius, Mahé and Karaikal. But अब यहां से सिचुएशन थोड़ी बदलने लग जाएगी। सिचुएशन कैसे बदलेगी गाइज, हम लोग अभी देखते हैं थोड़ा सा, ठीक है। डेन्स के बारे में बात करें, डेन्स हु केम फ्रॉम डेनमार्क, their company was formed in 1616 and they arrived in 1620, all right, arrived in 1620. They got the town of Trankbar from the Tanjore kingdom, and the ruler was Raghunath Nayak, right, the Marathas of Tanjore, and their settlement in Trankbar was established on the Coromandel coast. However, it was soon evacuated and a second attempt was made in 1670. So this question can also be asked in the examination, that consider the following statement about the European companies in India. They can give one statement related to the French company, another statement related to the Danes company, and the third statement may be related to the Portuguese, British, or any other company. All right. So this is important point, that the Danish company was the only one that tried twice to establish the colonies in India, but they had more emphasis on the Christianity, right, the Christian, right, Christianity expansion, rather than focusing on the expansion of the territories. All right, so this is why they could only capture very small area, that is the
Nicobar Islands, Nicobar Islands. And Nicobar Islands were also handed over to the British people in 1868. All right. So this is the area you can see, guys. I think this map is clearly visible to all of you. सभी को साथ में दिखाई दे रहा है साफ साफ. तो सबसे पहले तो हम इस पे इंडेक्स पे नजर डाल दें, लेजेंड्स पर. डेनिश सेटलमेंट्स फ्लैग विद द क्रॉस, ओनली क्रॉस इंग्लिश सेटलमेंट या यूनियन जैक इंग्लिश सेटलमेंट, पोर्चुगीज सेटलमेंट समथिंग लुकिंग लाइक अ स्ट्रॉबेरी और समथिंग, एंड फ्रेंच सेटलमेंट द ब्लू वंस एंड द ट्राई कलर सेटलमेंट ऑफ द डच. तो लुक एट दिस वन गाइस, पोर्चुगीज सेटलमेंट कहां कहां पर है? दीव, दमन, बसीन, बॉम्बे, गोवा एंड कोची, कैलिकट, कैननोर, दीज प्लेसेस, राइट. लेकिन अगर बात करें डच सेटलमेंट्स की, तो कोचीन में भी डच सेटलमेंट आप देख सकते हैं यहां पर, ठीक है. इसके अलावा यहां पर नागपट्टनम, त्रिकोणमाली, राइट, जाफना, पुलीकट, मसूलीपट्टनम, चिंसुरा, ऑल दीज प्लेसेस. यहां तक कि इसमें मैप में नहीं दिया गया है, बट डच सेटलमेंट्स वर ऑल्सो देयर इन पटना एंड कानपुर एंड आगरा. आगरा, कानपुर एंड पटना वेर ऑल्सो हैविंग द डच सेटलमेंट. इनफैक्ट पटना दैट वॉज द वेरी फेमस प्लेस फॉर द एक्सपोर्ट ऑफ द साल्ट पेट्रे. साल्ट पेट्रे क्या होता है भाई? साल्ट पेट्रे दैट वॉज एन एक्सप्लोजिव. तो पटना जो है वो एक्सप्लोजिव्स मैन्युफैक्चरिंग का एक बहुत बड़ा सेंटर था व्हेन यूरोपियन पावर्स केम टू इंडिया. इसीलिए डच लोगों को यहां पर भी फैक्ट्री बनानी पड़ी, ठीक है ना, टू टेक द एडवांटेज. इंग्लिश सेटलमेंट्स यू कैन सी सूरत, राइट, बॉम्बे, मद्रास, राइट, एंड यू कैन ऑल्सो सी हियर विशाखापट्टनम, कैलकटा, हुगली, ऑल दीज प्लेसेस. एंड फ्रेंच सेटलमेंट यू कैन सी हियर माहे, राइट, एंड त्रिकोणमाली, कराइकल, पॉन्डिचेरी, यानम एंड चंद्रनगर. ऑलराइट, तो ये सेटलमेंट्स जो है वो ज्यादातर आपको दिखी गए होंगे अभी तक. 18th सेंचुरी इंडिया, लेट अस टॉक अबाउट द 18th सेंचुरी इंडिया हियर. सो गाइज, टिल नाउ वी हैव डिस्कस्ड दैट इन 18th सेंचुरी देयर वॉज द पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन एंड अ वैक्यूम. पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन और वैक्यूम जो है वो हुआ करता था यहां पर. इसमें व्हाट वाज द पर्पस हियर, सॉरी, व्हाट वाज द फीचर हियर? अंडर द पॉलिटिकल वैक्यूम और डिसइंटीग्रेशन वी सॉ दैट मुगल्स रूल वाज डिवास्टेटेड, राइट, डिवास्टेटेड, एंड देयर वेयर सेवरल रीजनल किंगडम्स, स्मॉल किंगडम्स, और इनफैक्ट देयर वेयर थ्री टाइप्स ऑफ द किंगडम्स व्हिच वेयर सक्सीडिंग द मुगल एम्पायर इन इंडिया. दोज वेयर द सक्सेसर स्टेट्स थे, दोज वेयर द रेबेलियन स्टेट्स जिन्होंने विद्रोह किया था, एंड दोज वेयर द इंडिपेंडेंट स्टेट्स. तो इंडिपेंडेंट स्टेट्स में आते थे जैसे केरला, या उस टाइम पर इसका नाम त्रावण कोर था, त्रावण कोर, मैसूर, राइट, मैसूर वॉज देयर. अपार्ट फ्रॉम दैट वेरियस अदर स्टेट्स लाइक सिंध वॉज देयर, राइट. रिबेलियन स्टेट्स वेयर देयर विच इंक्लूडेड द सिख स्टेट इन पंजाब, मराठा स्टेट इन महाराष्ट्र एंड सेंट्रल इंडिया, राजपूत स्टेट्स इन नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया, जाट स्टेट इन द सेंट्रल नॉर्दर्न इंडिया, राइट. सो वेरियस स्मॉल स्टेट्स. सक्सेसर स्टेट्स इंक्लूडेड दोज एक्स मुगल ऑफिसर्स हु हैड एस्टैब्लिश्ड देयर ओन स्टेट्स, सच एज नवाब ऑफ बंगाल. नवाब ऑफ बंगाल एस्टैब्लिश्ड बाय द मुर्शीद कुली खान, सच एज नवाब इन अवध, एस्टैब्लिश्ड बाय सादात खान, हु सादात खान, एंड निजाम इन हैदराबाद, एस्टैब्लिश्ड बाय हु? एस्टैब्लिश्ड बाय चिन कुलिच खान आसफ जाह और निजामुल मुल्क,
all the names were of one person. Okay, so we can say that India was absolutely scattered in 18th century, and luckily for the British people and unfortunately for us, when India was scattered and there was the vacuum at the central authority. कोई भी सेंट्रल पावर नहीं हुआ करती थी उस टाइम पर. इंडिया का बैड लक था कि उसी टाइम पर इन यूरोप और इन यूके द ग्रोथ ऑफ इंडस्ट्रीज दैट स्टार्टेड, उसकी शुरुआत हो गई कि इंडस्ट्रीज की ग्रोथ होने लग गई यूके में. ठीक है, और इंडस्ट्रीज की ग्रोथ होने लग गई कहने का मतलब क्या, दैट द नीड ऑफ द रॉ मटीरियल्स that was more and the need of the manufactured products that was less. क्यों? उनके यहां पर अभी नई नई मशीनें लगी हैं, नया नया प्रोडक्शन हो रहा है, मार्केट बिल्कुल नया नया. अगर आप उसमें अपने यहां का सुपीरियर प्रोडक्ट सप्लाई करते रहेंगे, सो what विल हैपन, द यूरोपियन और द ब्रिटिश कंपनीज और ब्रिटिश manufacturers, दे विल नॉट बी एबल टू कंपीट विद द इंडियन exports. तो अब आपको मैंने बताया था ना पॉलिसीज बदल जाएंगी, तो क्यों बदल जाएंगी पॉलिसीज, उसकी वजह क्या है, ये है कि भाई 1750s 60s के आसपास व्हाट हैपेंड इन इंग्लैंड, द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन स्टार्टेड एंड नाउ दे नीडेड मोर रॉ मटेरियल एंड नीडेड मार्केट फॉर एक्सपोर्ट्स के लिए उनको मार्केट चाहिए था, उनको इंपोर्ट के लिए रिसोर्स चाहिए था. बट इंडिया वॉज जस्ट रिवर्स, इंडिया वॉज एक्चुअली एक्सपोर्टिंग द मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स एंड इंडिया वॉज इंपोर्टिंग सम रॉ मटीरियल्स लाइक. सो ब्रिटिश चेंज देयर पॉलिसीज टूवर्ड्स द India. What will be the changes in the policies? We will see. So, India ki condition kya thi bhai us time par? That India was working under the Jajmani system. Right. India was working under the Karkhana system. And India was working under the Peshgi system. All right. So what was this Karkhana, Peshgi or Jajmani system? These were the different modes of production, my dear friends. Different modes of production. जैसे कि एक assembly line mode होता है ना, assembly line mode of production. वैसे ही इंडिया में तीन अलग अलग तरीके के production होते थे, ठीक है ना? Where in Peshgi the production was actually possible because advance payment was made to the artisan and along with the order some 50% 30% advance payment was made so that the order could be completed in time period, in proper time. What was the Karkhana system? When the mass or the bulk production orders were placed, usually a site was dedicated for the production of the required artistic product, such as the, you can say, embroidery, such as the wooden products or anything. This system of the bulk production was called as the Karkhana system. And the system of the interdependent production, where in the rural areas or in the urban areas, the manufacturers used to receive one product and give the other product. Especially the Jajmani system was popular in the rural areas, where the peasant community, they purchased the goods on a regular interval or occasions by exchanging food grains. तो जैसे गांव वगैरह में होता है, राइट, आज भी जजमान जिसको बोलते हैं, राइट, द वन हु सप्लाइज द डिफरेंट आर्ट, right, artifacts, different handicraft products such as the wooden craft such as the earthen pot,
such as the jewelry, right? In rural areas, all these are fixed. Your barber is fixed, your carpenter is fixed, your jeweler is fixed, and these people used to come regularly, and especially on the occasion of the festivals, ceremonies, marriage, all right, these things, and they used to receive the food grains and provide the artifacts. तो उनका भी काम चलता था और पीजेंस का भी काम चलता था. दिस वॉज द जजमानी सिस्टम ऑफ प्रोडक्शन. ऑलराइट गाइस, रूरल सेल्फ सफिशिएंसी एंड सब्सिस्टेंस दैट वॉज एग्जिस्टिंग इन 18th सेंचुरी इंडिया. 18th सेंचुरी इंडिया में रूरल सेल्फ सफिशिएंसी भी एग्जिस्ट करती थी. व्हाट वॉज दैट? राइट, व्हाट वॉज दैट? राइट, एक्चुअली, राइट, एक्चुअली ड्यू टू द self-sufficient and subsistent mode of farming, what happened? The farmers in rural areas, they never produced for commercial purpose. Right, never produced grains for the commercial purpose. कॉमर्शियल पर्पस के लिए उनके पास अलग तरीके के क्रॉप्स हुआ करते थे, जिनको कि बोला जाता था क्या, कैश क्रॉप्स. राइट, कैश क्रॉप्स. तो कैश क्रॉप्स वो क्रॉप्स थी जिनको कि जो डिक्लाइनिंग मुगल एम्पायर था या जो भी कंटेम्प्रेरी रूलर्स थे, ठीक है ना, वो लोग सिर्फ और सिर्फ कैश रेवेन्यू ही कलेक्ट करते थे इन क्रॉप्स के लिए, जैसे कि शुगर केन या कॉटन. Their revenue was paid by the farmers in the cash only. How? Because you cannot pay that, achha, please take this 100 kg cotton. This year I have received 500 kg cotton in my fields. But you can pay the taxes if you are sowing and producing the grains. For example, because grains are more easily storable. But sugarcane cannot be stored very easily. Until and unless there is some industrial use, right? So this is why the state did not accept the sugar cane or cotton directly as it is in the form of taxes. Rather, they accepted the cash value of these crops. But one more thing was there. Society was very backward, right? Society was very backward. And one big reason behind the backwardness, that was the socio-economic exclusion. तो socio-economic exclusion के चलते society काफी backward थी, और बची खुची कसर जो है वो किसने पूरी कर दी? इजारादारी system ने पूरी कर दी. इजारादारी system, what was this इजारादारी system? You can understand at it as the जमीदारी system. What was this जमीदारी system or इजारादारी system, guys? Simple, that highest bidder will get revenue collection rights. तो सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को revenue collection करने का right मिलेगा. इसकी शुरुआत जो है, it was done in the 1712 by Zulfikar Khan, right? Who was the minister of Jahandar Shah. So guys, this 18th century system introduced by Zulfikar Khan, which provided the land revenue collection rights to the highest bidder, that suppose I am the highest bidder and I have given a target that I will collect 1 lakh rupees from this village in this year. So that 1 lakh will be deposited to the treasury of the empire, and definitely I will try to take some profit into it. So I will try to cover 2 lakh rupees or 3 lakh rupees, right? So that started the severe exploitation of the peasantry, and they could not afford any changes, any evolution, any development into their social or economic life, right? जो भी पैसा था उनके पास सारा का सारा चला जाता था, या जो भी ग्रेन्स थे चले जाते थे. सो दे कुड नॉट अफोर्ड एनी इवोल्यूशन और एनी डेवलपमेंट इन देयर सोशियो इकोनॉमिक लाइफ. ठीक है,
तो जब उनके पास पैसे नहीं है, जब उनके पास फ्री टाइम नहीं है, सिर्फ उनके पास खाने की चिंता है. सो गाइज, वी ऑल मस्ट अंडरस्टैंड दैट एम्प्टी स्टमक नेवर अंडरस्टैंड्स द टॉक्स ऑफ नॉलेज, इट ओनली अंडरस्टैंड्स द लैंग्वेज ऑफ हंगर. ऑलराइट, सो द पीजेंट्स स्टार्टेड लूजिंग देयर फूड टू द इजारादारी सिस्टम, एंड दिस इज व्हाई रूरल एरियाज पर्टिकुलरली एज वेल एज अर्बन एरियाज ऑल्सो, बिकॉज द रूरल पीपल वेर कनेक्टेड टू द अर्बन इन वन सेंस दैट सम ऑफ देम माइग्रेटेड टू द अर्बन एरियाज बिकॉज ऑफ दिस सिस्टम. राइट, सो दे वेर नाउ डिसकनेक्टेड विद द डेवलपमेंटल चेंजेस इन द कंटेम्प्ररी वर्ल्ड, क्योंकि उनके मालिक जो हैं उनको कोई परवाह नहीं थी कि इनका ग्रोथ हो रहा है कि नहीं हो रहा है. इट वॉज लाइक दैट, एंड बिकॉज ऑफ विच द ब्रिटिश स्टार्टेड टेकिंग एडवांटेज ऑफ द सिचुएशन. एंड नाउ वी आर अराइविंग टूवर्ड्स द एंड ऑफ द फर्स्ट पार्ट गाइज. दे एक्चुअली ट्रांसफॉर्म्ड देमसेल्व्स फ्रॉम अ ट्रेडर टू द एडमिनिस्ट्रेटर. ट्रेडर से एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर वो बन जाते हैं. कैसे बन जाते हैं? फर्स्ट फेज, एस्टैब्लिशिंग द ट्रेड हेजेमनी इन द यूरोपियंस. तो भाई ब्रिटिश का जो है वो डच के साथ बैटल होता है, ब्रिटिश का जो है वो एंग्लो फ्रेंच या फ्रेंच के साथ बैटल होता है. राइट, तो फ्रेंच के साथ ज्यादा ही होता है, डच के साथ वी कैन सी द बैटल ऑफ वेदरा और बैटल ऑफ चिंसुरा और बैटल ऑफ हुगली, वॉट एवर नेम यू कैन गिव टू दिस बैटल दैट टुक प्लेस इन 1759. विद दिस बैटल व्हाट हैपेंड? द डच डोमिनेंस इन इंडिया और डच डोमिनेंस इन इंडिया दैट केम टू एन एंड, दैट केम टू एन एंड. एंड इट वॉज डिसाइडेड, फाइनली इट वॉज डिसाइडेड बिटवीन द डच एंड द ब्रिटिश दैट ब्रिटिश विल गो फॉर इंडिया एंड द डच विल गो फॉर ईस्ट इंडीज. ईस्ट इंडीज मतलब इंडोनेशिया. ऑलराइट, इंडोनेशिया. तो डच जो है दे गॉट द पावर ओवर ईस्ट इंडोनेशिया, ऑल्सो कॉल्ड एज द स्पाइस आइलैंड्स, और ब्रिटिश गॉट द राइट ओवर इंडिया. डच सोल्ड ऑल देयर सेटलमेंट्स टू द ईस्ट इंडिया कंपनी एंड दे लेफ्ट इंडिया परमानेंटली आफ्टर दिस बैटल. विच बैटल? चिंसुरा या वेदरा या हुगली. दे सोल्ड देयर सेटलमेंट्स टू ब्रिटिश, हैंड ओवर नहीं किया, बेचा पैसे लेकर के. ठीक है, तो डच चैलेंज तो खत्म हो गया 1759 में, बट मेजर चैलेंज वॉज द फ्रेंच चैलेंज. सो एंग्लो फ्रेंच वॉर्स वेयर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दीज एंग्लो फ्रेंच वॉर्स इन इंडिया दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज द कर्नाटिक वॉर्स. कर्नाटक वॉर्स जो है वो तीन कर्नाटक वॉर्स होते हैं. राइट, फर्स्ट कर्नाटक वॉर 1740 से लेकर के 46. ठीक है, उसके बाद सेकेंड कर्नाटक वॉर जो होता है 1749 से लेकर के 1754 तक, और थर्ड कर्नाटक वॉर जो होता है 1756 से लेकर के और 1763 तक. एक्चुअली गाइज, द ईयर्स में वेरी बिकॉज दीज वॉर्स वेयर नॉट इंडिविजुअल और यूनिक वॉर्स इन इंडिया. दीज वेयर कनेक्टेड विद द वॉर्स विच वेयर टेकिंग प्लेस इन यूरोप. ऑलराइट, सो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट द ट्रीटी, फॉर एग्जाम्पल द ट्रीटी ऑफ आइला शैपल. राइट, दिस ट्रीटी ऑफ आइला शैपल दैट विल टेक प्लेस इन 1748, बट इन इंडिया एवरीथिंग वॉज ओवर अराउंड 1746 ओनली. राइट, दिस टाइम. सो दीज थ्री कर्नाटक वॉर्स, वॉट वॉज द बैकग्राउंड एंड वाई डिड द वॉर हैपन? एक्चुअली द फर्स्ट वॉर वॉज सिंपली द एक्सटेंशन ऑफ द एंग्लो फ्रेंच वॉर इन यूरोप. इन यूरोप, एंड दिस वॉर वॉज फॉट ऑन द क्वेश्चन ऑफ द सक्सेसर्स. राइट, सक्सेसर ऑफ ऑस्ट्रियन थ्रोन. राइट, ऑस्ट्रियन थ्रोन.
तो ऑस्ट्रिया के सिंहासन के लिए इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में लड़ाई हो रही है, तो उनके लड़ने से इंडिया में उनकी जो कंपनीज हैं वो भी लड़ रही हैं, राइट, वो भी लड़ रही हैं। और इतना ही नहीं, व्हाई वॉज इट कॉल्ड कर्नाटक वॉर्स, बिकॉज ये कर्नाटक रीजन में हुए थे, राइट, कर्नाटक रीजन में हुए थे। और इसकी शुरुआत कैसे होती है, जब जब फ्रेंच जो है, ठीक है ना, फ्रेंच जो है उन्होंने एक ब्रिटिश शिप पर कब्जा करने की कोशिश की, तो उसके बाद ब्रिटिश लोगों ने पॉन्डिचेरी पर कब्जा करने की कोशिश की, और इस चक्कर में फ्रेंच ने मॉरिशस से एक एडिशनल बड़ा फ्लीट ऑफ शिप जो है शिप बुलवा ली। एंड ऑल दीज थिंग्स लेड टू व्हाट, द ह्यूज बैटल नियर मद्रास एंड पॉन्डिचेरी। उसके बाद फिर ट्रीटी ऑफ आइला शैपल। तो गाइज हमारे काम की सिर्फ ये ट्रीटी है और कुछ भी नहीं, ये ट्रीटी जो है साइन हो जाती है। और इस ट्रीटी के अंडर में मद्रास वॉज गिवन बैक टू इंग्लैंड एंड द टेरिटरीज, राइट, टेरिटरीज इन अमेरिका वेयर गिवन टू फ्रांस। तो फ्रांस को अमेरिका में कुछ टेरिटरीज मिल गई है लुइसियाना प्रोविंस में, और मद्रास जो है वो ब्रिटेन को वापस कर दिया गया इस ट्रीटी के अंडर में, राइट। सेकेंड वॉर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, उसमें इंडियन तड़का भी है थोड़ा सा। तो 1746 से, राइट, 46 से लेकर के और 1753 या 54 तक के आसपास चलता है, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है भाई, इसमें स्ट्रगल, राइट, द स्ट्रगल बिटवीन द नवाब्स, राइट, नवाब्स ऑफ, सॉरी, नवाब कंटेंडर्स ऑफ कर्नाटक एंड द स्ट्रगल बिटवीन द निजाम कंटेंडर्स ऑफ हैदराबाद, ये दो लोगों के बीच में लड़ाई होती है। कौन कौन, हैदराबाद की साइड में दो कंटेंडर्स थे भाई, दो कंटेंडर्स कौन कौन थे, एक थे नासिर जंग एंड सेकेंड वन वॉज मुजफ्फर जंग, ठीक है ना, मुजफ्फर जंग। सिमिलरली कर्नाटक की तरफ भी दो कंटेंडर्स थे, वो कौन कौन थे, अनवरुद्दीन एंड चांदा साहिब। और ब्रिटिश और फ्रेंच ने इनमें से एक एक को चूज कर लिया। तो ब्रिटिश साइड में ब्रिटिश प्लस नासिर जंग प्लस अनवरुद्दीन, ठीक है, तो ये एक साइड में हो गए, और दूसरे साइड में फ्रेंच प्लस चांदा साहिब प्लस मुजफ्फर जंग। तो ये इनके बीच में बैटल होता है, और फाइनली द रिजल्ट वॉज दैट, द रिजल्ट वॉज दैट दैट फ्रेंच कुड नॉट टेक ओवर द कर्नाटक और हैदराबाद। वाई सो, बिकॉज ऑफ द, यू नो, बिकॉज ऑफ बोथ थिंग्स, सम लक वॉज देयर एंड सम ब्रेवरी ऑफ द ब्रिटिश वॉज देयर। बट अल्टीमेटली वॉट हैपेंड, अर्कॉट द कैपिटल ऑफ कर्नाटक, कर्नाटक की कैपिटल जो थी अर्कॉट, दैट वॉज कैप्चर्ड बाई ब्रिटिश, ब्रिटिश वो कैप्चर कर लेते हैं, और यहां से कर्नाटक पर उनका इनडायरेक्ट पॉलिटिकल कंट्रोल स्टैब्लिश हो जाता है। और पहली बार, राइट, पहली बार जो है वो ब्रिटिश को कोई पॉलिटिकल थोड़ी सी, है ना, अचीवमेंट जो है वो मिलती है। एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट हैपेंड, बिकॉज ऑफ दैट कि फ्रेंच अब कमजोर होते चले जाएंगे, और जैसे ही थर्ड बैटल होगा, थर्ड कर्नाटक वॉर होगा, उस कंडीशन में इट वॉज नॉट एट ऑल कनेक्टेड टू द लोकल मैटर्स, रादर इट वॉज कनेक्टेड टू द यूरोपियन मैटर। वंस अगेन इट वॉज द एक्सटेंशन ऑफ द 7 ईयर्स वॉर बिटवीन बिटवीन द इंग्लैंड एंड फ्रांस, राइट। सो अब इसमें क्या होता है भाई, इसमें 1756 से लेकर के 1763 के बीच में 7 ईयर्स वॉर होता है। इन रियलिटी इंडिया में कब से बैटल स्टार्ट हुआ, इंडिया में स्टार्ट हुआ 1758 से, खत्म हो गया 1760 में, लेकिन ईयर्स हम लोग यही रखेंगे। व्हाई, बिकॉज इन 1763
देयर वॉज द ट्रीटी ऑफ पेरिस. ट्रीटी ऑफ पेरिस वॉज देयर. अंडर दिस ट्रीटी ऑफ पेरिस वॉट हैपेंड, फ्रेंच एक्चुअली फ्रेंच हैड लॉस्ट देयर पॉन्डिचेरी, राइट, देयर जिंजी, माहे, दीज टाइप ऑफ कॉलोनीज इन इंडिया. सो ऑल द लॉस्ट कॉलोनीज टू द फ्रेंच, राइट, ऑल द लॉस्ट कॉलोनीज ऑफ द फ्रेंच, दे वेयर गिवेन बैक टू द फ्रेंच. सो पॉन्डिचेरी, माहे, जिंजी, ऑल दीज गिवेन बैक टू फ्रेंच. बट फ्रेंच से कोई बहुत बड़ी चीज वापस ले ली गई थी, वो क्या था? दैट वॉज द फ्रेंच वेयर अबॉलिस्ट अबॉलिस्ट टू होल्ड पोजेशंस पोजेशंस इन यूएस, सॉरी, इन द नॉर्दर्न अमेरिका. तो अमेरिकन कॉलोनीज पर से फ्रेंच का राइट खत्म कर दिया गया और इंडियन छोटे छोटे जो सेटलमेंट्स थे पॉन्डिचेरी वगैरह उनको दे दिया गया. दूसरी चीज, उसमें भी रेस्ट्रिक्शन, दैट फ्रेंच वेयर नॉट अलाउड टू कीप द आर्मीज. तो आर्मी वगैरह रखने से इनको प्रोहिबिट कर दिया गया, राइट. सो बिकॉज ऑफ विच द फ्रेंच कुड ओनली असिस्ट द अदर रूलर्स, दे कुड नॉट कीप द आर्मीज देमसेल्व्स इन इंडिया. सो दिस एंडेड द चैलेंज फ्रॉम फ्रेंच इन इंडिया एंड द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी दैट बिकेम द सोल ट्रेडर, राइट, ट्रेडिंग कंपनी इन इंडिया. तो अब जरा आप मेरे को ये बताइए कि सपोज देर आर फोर कस्टमर, फोर कंपनीज, एक जियो है, वोडाफोन है, एयरटेल है, आइडिया है, यूनिनॉर है, राइट. आपको अपना सिम चेंज करना है बिकॉज यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद द सर्विसेज. इज इट पॉसिबल टू स्विच टू द अदर कंपनी? ऑब्वियसली यस, इट इज पॉसिबल. बट व्हेन देयर इज ओनली वन कंपनी, सपोज ओनली एयरटेल इज देयर, देन व्हाट विल यू डू इफ यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद द सर्विसेज और द प्राइसेस दैट आर टेकन बाय एयरटेल और प्रोवाइडेड बाय एयरटेल? यू कैन नॉट डू एनीथिंग एक्सेप्ट स्टॉप यूजिंग द फोन इटसेल्फ. सेम कंडीशन वॉज नाउ बिफोर द इंडियन मैन्युफैक्चरर्स ऑल्सो. नाउ द ब्रिटिश वेयर इन अ पोजिशन टू नेगोशिएट विद देम ऑन द प्राइसेस, ऑन द प्राइसेस. अब वो क्या करेंगे, पॉलिसीज ऐसी बनाएंगे कि जिसके चलते क्या होगा, जिसके चलते इंडियन मैन्युफैक्चरर्स को अपने प्रोडक्ट्स जो है वो महंगे दामों में भेजने पड़ेंगे यूके, क्योंकि यूके की गवर्नमेंट क्या करने वाली है, यूके की गवर्नमेंट जो है वो इंडियन प्रोडक्ट्स पर बैन लगाने वाली है या उनको रिस्ट्रिक्ट करने वाली है, और इंडिया के मैन्युफैक्चरर्स का माल जो है अब ब्रिटिश लोग खरीदने से मना करने वाले हैं, राइट. तो इंडिया के मैन्युफैक्चरर्स को क्या होगा, अब काफी ज्यादा डैमेज होगा, काफी लॉस होगा इकोनॉमिक, और इसकी वजह से फिर क्या होगा, धीरे धीरे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज इंडिया की जो है वो खत्म होने की तरफ बढ़ने लगेंगी. ऑलराइट, तो ये जो पार्ट है ये दरअसल में तब पॉसिबल हो पाएगा जब इंडिया के नेटिव रूलर्स, जो कि काफी बड़े हिस्से पर अभी भी रूल कर रहे थे, व्हेन द ब्रिटिश विल बी एबल टू कैप्चर द नेटिव रूलर्स, ओनली देन इट विल बी पॉसिबल. सो चैलेंजेस फ्रॉम द नेटिव रूलर्स केम इन द वेरियस पार्ट्स, सच एज फ्रॉम मैसूर और फ्रॉम मराठास और फ्रॉम द सिख. तो मैसूर, मराठा और सिख, इनसे चैलेंज मिलता है. मैसूर के साथ चार वॉर्स होते हैं, ठीक है ना. चार वॉर्स कब कब होते हैं भाई? 1767 से 69 के बीच में. सेकेंड होता है 1780 से 84 के बीच में. थर्ड टुक प्लेस, राइट, 1790 से 92 तक. एंड फोर्थ 1799 में. रिजल्ट इनका क्या था वो जरूरी नहीं है, बल्कि ट्रीटीज याद रखना जरूरी है गाइज. ट्रीटीज के लिए आप 1767 में याद रखें, इट वॉज द ट्रीटी ऑफ मद्रास. मद्रास किसका एरिया था? ब्रिटिश का एरिया था. मतलब डोमिनेंस किसकी रही होगी? टीपू सुल्तान, सॉरी, हैदर अली की डोमिनेंस रही होगी, राइट. मैसूर की डोमिनेंस रही होगी. तो इस केस में डोमिनेंट वॉज हैदर अली, क्योंकि ट्रीटी दुश्मन की जमीन पर हुई है, राइट. फिर सेकेंड, इट वॉज 1780 to 84. हियर हैदर अली डाइड इन 1782 एंड टीपू कंटिन्यूड द वॉर, बट ट्रीटी वॉज कॉल्ड द ट्रीटी ऑफ मंगलौर,
मंगलोर. ओके, द सिटी ऑफ मैंगलोर मीन्स वॉट? टीपू सुल्तान वॉज एक्चुअली फेसिंग द बैकलैश. ओके, एंड ब्रिटिश वेयर लीडिंग, राइट? बट नोबडी वॉज एक्चुअली एबल टू डिफीट ईच अदर कंप्लीटली. थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर 1790 से 92 तक, दिस वॉज अ कॉम्प्रीहेंसिव राइट विक्ट्री फॉर द ब्रिटिश. ब्रिटिश के लिए बहुत बड़ी जीत थी. और सही पूछा जाए तो यहां से, फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स, द ब्रिटिश वेयर नाउ कॉन्फिडेंट दैट नोबडी कैन डिफीट देम इन इंडिया, बिकॉज टीपू सुल्तान को बुरी तरीके से डिफीट किया एंड हाफ ऑफ द किंगडम वॉज टेकन एंड शेयर्ड बिटवीन द ब्रिटिश, मराठास एंड निजाम. तो हमने क्या देखा, ब्रिटिश प्लस मराठास प्लस निजाम, दे वेर फाइटिंग टूगेदर अगेंस्ट मैसूर. वॉट वॉज द नेम ऑफ द ट्रीटी? ट्रीटी ऑफ श्री रंगपट्टनम. दिस इज द इंडियन प्रोनाउंसिएशन. ब्रिटिश प्रोनाउंस दैट सेरिंगपट्टनम, राइट? सेरिंगपट्टनम टू प्लेस इन 1792. सो 3 crore रुपीज फाइन वॉज केप्ट ऑन द, इट वॉज लिवाइड ऑन टीपू सुल्तान एंड हाफ ऑफ द किंगडम वॉज डिस्ट्रीब्यूटेड. He faced severe loss. And in 1799, there was no treaty. Why? Because Tipu Sultan died defending his kingdom in 1799. After which, Mysore was enforced with the subsidiary alliance and it was allowed to rule with the very limited scope of powers. While Lord William Bentinck again annexed the Mysore into the British rule, However, Lord Mayo in 1870, उन्होंने क्या किया, वापस से मैसूर को फ्री कर दिया. ठीक है, तो मैसूर को बॉल बना लिया इन लोगों ने. देन गाइज मराठास के साथ भी इनके जो है वो मेजर बैटल्स होते हैं, वो 3 होते हैं, 1775 से लेकर के 82 के बीच में. फर्स्ट एंग्लो मराठा एंड 1800 से लेकर के और 1805 के बीच में, यू कैन काउंट इट ऑन 1803 से लेकर के भी 1805 के बीच में, बट पूरा काउंट होता है, राइट? और थर्ड जो है 1817 से 1818 के बीच में. ठीक है, तो ये 3 एंग्लो मराठा वॉर्स होते हैं जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट रहता है फर्स्ट, क्योंकि द ट्रीटी ऑफ सालबाई जिसको साइन किया गया यहां पर, इस ट्रीटी ऑफ सालबाई में 20 ईयर्स का फ्रेंडशिप कंटिन्यू रहेगा ऐसा डिसाइड किया गया. दूसरे में ट्रीटी ऑफ पूना सबसे इंपॉर्टेंट होती है, ट्रीटी ऑफ पूना, क्योंकि इस ट्रीटी से पेशवा ने सब्सिडियरी अलायंस को एग्री कर दिया. ठीक है, उसके अलावा एक ट्रीटी ऑफ सुराजी अंजन गांव. कौन सी ट्रीटी? सुराजी अंजन गांव. यह ट्रीटी, इसकी वजह से क्या होता है कि दिल्ली के रेड फोर्ट की जो जिम्मेदारी है, जो कि सिंधिया के पास रहती है, दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मेंटेनिंग द दिल्ली रेड फोर्ट एंड मुगल एम्परर, इट वॉज गिवन टू द ब्रिटिश. सो दिस इज द टाइम गाइज जहां से ब्रिटिश ने इंडियन माइंडसेट पर अपना कब्जा जमाना शुरू कर दिया, दैट दे आर द सुप्रीम. ऑलराइट, एंड 1818 में कंक्लूसिव इट वॉज एंड ऑल द territories were, right, all the territories of Peshwa were abolished and the post of Peshwa was ended. Peshwa was sent to Bithur on pension. ठीक है, सिख के साथ, तो गाइस सिख के साथ जो है इनके 2 battles होते हैं. First Anglo Sikh जो कि होता है 1845-46 और second Anglo Sikh जो कि 1848-49. ट्रीटी ऑफ अमृतसर यहां पर, राइट, ट्रीटी ऑफ लाहौर रहती है, राइट? और उसके बाद ट्रीटी ऑफ लाहौर को रेटिफाई करने के लिए यहां पर कुछ चेंजेस लाए जाते हैं. ठीक है ना, जैसे कि फर्स्ट उसमें चेंजेस क्या लाए गए कि रानी जिंदन कौर जो कि वीडो थी महाराजा रंजीत सिंह की, उनको रीजेंट के तौर पर बनाया गया और महाराजा दिलीप सिंह जो है उनको नया महाराजा बनाया गया
दिलीप सिंह वॉज अ माइनर 9 years old, ठीक है, लेकिन फिर कुछ ही महीनों में रानी जिंदल कौर को इम्प्रिजन करके और दिलीप सिंह को एक इंग्लिश रेजिडेंट के अंडर में रखा गया, इंग्लिश रेजिडेंट के अंडर में। तो इनडायरेक्ट कंट्रोल तो पहले ही वॉर से हो गया था। सेकेंड वॉर के बाद पंजाब वॉज एनेक्स्ड और इस एनेक्सेशन के साथ ही दिलीप सिंह वॉज सेंट टू यूके एंड द किंगडम ऑफ पंजाब वॉज अबॉलिश्ड, राइट। एंड द वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच ऑल्सो केम आउट फ्रॉम द फर्स्ट वॉर, दैट वॉज द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द डोगरा किंगडम ऑफ कश्मीर, डोगरा किंगडम ऑफ कश्मीर। ऑलराइट, सो गाइज आज के लिए जो है हम लोग यहीं पर रोकते हैं, ठीक है, और नेक्स्ट पार्ट जो है इसका हम लोग अगले लेक्चर में करेंगे, नेक्स्ट सैटरडे को करेंगे, राइट। और तब तक के लिए मेक श्योर दैट इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस और एनी डाउट्स और क्वेरीज यू कैन डेफिनेटली आस्क दैट टू मी, राइट। अपार्ट फ्रॉम दैट मेक श्योर दैट यू डोंट मिस दिस क्लासेस, बिकॉज अगर आप ये क्लासेस मिस करते हैं जाहिर सी बात है तो यू विल बी हैविंग अ लॉट ऑफ एफर्ट्स टू डू, बट इफ यू आर अटेंडिंग दिस क्लासेस डेफिनेटली यू विल गेट अ लॉट ऑफ ईजी थिंग्स टू डू। ऑलराइट, सो गाइज मेक श्योर दैट you don't forget to subscribe to the Grade Up Super, and if you can see this one, right, you will get several benefits such as the interactive sessions, PDFs, practice questions, etc. Along with that, if you are able to go on the page, you can select your plan, apply your coupon and make the payment directly by yourself by following these simple steps. And guys, you can take benefit of the structured study plan and expert faculty members by counsel, by taking the counsel on this number. And at the same time, we can also provide you a lot of help through our expert faculty pool, as you can see here, right? And we are also there on the Telegram, guys. So you can join us there as well. And don't forget to share and subscribe to this YouTube channel of Grade Up IAS. All the best, guys. Thank you so much for the session. And let's meet in the next session, similar, that will be giving the greater information about the remaining parts. Thank you so much everybody and take दो ऑप्शंस हैं, सिर्फ प्रेप करो या ग्रेड अप के साथ सही प्रेप करो। ये है रोहन और डेटा शंकर सिन्हा, एनालिसिस करके स्टडी प्लान बनाने में चैंप, खूब रिसर्च करके टाइम टेबल बनाया, रोज 4 वीडियो देखूंगा, आखिरी 5 दिन मॉक टेस्ट और एग्जाम के 1 रात पहले लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर। इतनी एनालिसिस के बाद भी एग्जाम क्लियर होगा? पता नहीं क्या पढ़ना है, कब पढ़ना है, इस सब के एनालिसिस के लिए ग्रेड अप है ना। ग्रेड अप के साथ सही प्रेप है तो लाइफ सेट है। डाउनलोड नाउ।